बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई बिगिन विद द नेम ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह द मोस्ट मर्सीफुल द मोस्ट बेनिफिशिएंट। अल्लाह साईं जे बाजारे नाले सां शुरू, जेको निहायत महिरबान आहे असां सभिनी मथां पंहिंजो ख़ासि ख़ासि रहम ऐं करम कंदड़ आहे। अल्लाह तबारक ताला खे पाक कर बाबरकत नाम से शुरू करते हैं कि जो हर काम में बरकत डालने वाला है, हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, हमारा राजिक है, हमारा हमारे दिलों के भेद जानने वाला है। दिस इज क्लास नंबर 46, क्लास नंबर 46 ऑफ सिंधी लैंग्वेज लर्निंग कोर्स ऑनलाइन बाय सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी, सिंधी बोली जब अख्तियार इदारो मुक्तदर सिंधी जुबान, एंड दिस इज बीइंग इनिशिएटेड फ्रॉम आर कराची ऑफिस। सो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, हक मौजूद, नमस्कार एंड अलोहा एंड वेलकम टू क्लास नंबर 46 ऑफ सिंधी लैंग्वेज लर्निंग कोर्स बाय सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी गवर्नमेंट ऑफ सिंध। गुड इवनिंग टू ऑल दोज हु आर जॉइनिंग अस फ्रॉम साउथ ईस्ट एशिया, सेंट्रल एशिया, मिडल ईस्ट, फार ईस्ट, विच ओवर दूर ओवर मजा जेके ज्वाइन कनि पिया उन सभिनी खे असां गुड इवनिंग चऊं पिया। ऐं दोज़ हू आर जॉइनिंग अस फ्रॉम मोस्ट ऑफ द पार्ट्स ऑफ यूरोप इंक्लूडिंग यूनाइटेड किंगडम, अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ दोज, और लेट गुड मॉर्निंग। एंड दोज़ हू आर जॉइनिंग अस फ्रॉम द ईस्ट कोस्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, अ वेरी अर्ली गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ दोज, एंड द Torrentian part of Canada also, we wish them good morning, because this is 7 a.m. in the east coast of United States of America. I'm in Washington, D.C., in New York City, in New Jersey, in Toronto, and this is 12 in the noon, 12:05 p.m. in London and rest of the parts of the United Kingdom and rest of the Europe, most of the parts of Europe, and this is 5:05 p.m. in Pakistan. This is 5:30 in India. This is 4:30 in United Arab Emirates. This is 3:30 in Kingdom of Saudi Arabia. As I told you, 12:05 p.m. in United Kingdom. This is 9:05 p.m. in the Pacific region. I mean, in Japan, including the Tokyo. This is 11:05 p.m. in Australia. This is 1:05 a.m. in New Zealand, and the date has changed there. We are dwelling in 7th of March, and there is the date is changed to 8th of March 2024. So to those who are in New Zealand, really a good night. Baki jo ke asan ke join kan pe Pacific region mein bhi Asia jo mostly parts mein asan unke good evening jo tha jo to ek sham ja mukhtalif pair hote hain asan ut sham ja panj thya han jare vajanda sham ja panj to te vajanda sona sanj इहो किशन चंद बेवस चयो हो घोड़े खे, ऐं इहो मशहूरु नज़्म तव्हां बि ॿुधो हूंदो, मिठड़ा घोड़ा वरिया ख़ूब ख़ुशी सां दाणो खा, वन ऑफ दी फेवरेट पोएम्स बाय चिल्ड्रन, मुंहिंजे ख़्याल क्लास 4 में हूंदी हीअ जेका असां पढ़ंदासीं। सो विदाउट एनी डिले वी आर जंपिंग टू आवर स्लाइड नंबर 1, एंड स्लाइड नंबर 1 शोज द डेट एंड द डे दैट विच इज़ द डे एंड द डेट। वेलकम आयशा खान साहिबा। So this is Sindhi Language Authority Hyderabad's venture, the venture by Sindhi Language Authority Hyderabad, Muqtadir Sindhi Zuban Hyderabad, Sindhi Boli Zuban Ikhtiyar Idaro, Sindhi Language Learning Course. The name of the course is Sindhi Language Learning Course Online, Sindhi Boli Jo Sikhya Course Online. Fazila Qasim Sahiba, welcome. So this is class number what? You will tell me. In English, I can tell you. This is class number 46, and this is Thursday, March 7th, 2024. But you have to tell me in Sindhi that what is it written. Karimak sahab, ta pehra pehra participant aayo jain join kayo ho, ta shuruaat ta ka ta karib ya ta online acho e budhayo sa ki padhi budhayo cha likhela hai class number 46 ta ta tane mohan khan me dua salam jarwaaz khatam thiyo safa khatam thiyo aaste aaste khatam thiyo pyo मैं शिकायत से था सर। अल्हम्दुलिल्लाह, ता खुश है, ठीक है, अरे करम है सही, माशाल्लाह जी। करीम साहब, क्लास नंबर है 46 46 है, खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी, खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी। बड़ी मेहरबानी। तो हां जी करीम साहब, करीम साहब वाज द फर्स्ट पार्टिसिपेंट टू एंटर द क्लास, एंड सेकंड वन वाज मावेश एजाज साहब। मावेश साहब, दिस इज योर टर्न, एंड प्लीज टेल मी, प्लीज रीड इट आउट लाउड, that what is class number and what is the day and the date in Sindhi, so that we may understand that how to pronounce it in Sindhi. Assalamu alaikum sir. Wa alaikum salam ma'am, thank you.
अलहमदुलिल्लाह सर तव्हां कीअं आहियो? मां ठीकु आहियां। अलाह साईं जो शुक्र आहे, अलाह साईं जी महिरबानी आहे, करम नवाज़ी आहे। माविद साहिब, इहे पढ़ी ॿुधायो त क्लास नंबर कहिड़ो माशाल्लाह। आहे ऐं उन सां गॾो गॾु इहो त क्लास जी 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 सर, क्लास नंबर 46, छाएतालीह। खमीस 7 मार्च 2024 खमीस न, खमीस ईस्वी। ते, खमीस ते मथां तव्हां एराब कहिड़ी था ॾिसो पंहिंजे स्क्रीन ते? एराब ॾिसो था खमीस ते? खमीस ते सर का? एराब सॉरी सॉरी, सीन जे मथां ज़बर आहे, हा त पोइ कीअं पढ़बो? ज़बर वारे खे कीअं पढ़बो? खमस खमस, खमस ये यानी ये हली वई खमीस जेकर। हा खमीस, पहिरें तव्हां चयो खमीस खमीस, पहिरें तव्हां चयो सत खमीस, मार्च त हाणे तव्हां चयो खमीस, चओ खमीस। खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी। 7 मार्च, 7 7 मार्च 2024 ईस्वी। ईस्वी। आयशा ख़ान चई ॿुधाईंदी तव्हांखे, हिनखे फिनिश करे चई ॿुधाईंदी त हाउ टू से इट, त 7 कीअं चइबो आहे। आयशा ख़ान साहिब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम मैम, कीअं आहियो आयशा साहिब? सर मां सुठी आहियां, तव्हां कीअं आहियो? मां बि सुठो आहियां, अलाह साईं शुक्र आहे, अलाह जी महिरबानी आहे, तव्हांजे लाइ दुआगो आहियां जी। आयशा साहिब, हिन पढ़ी ॿुधायो जी, क्लास नंबर 46, खमीस छेतालीह नहीं, छाएतालीह, सत छाएतालीह, छाएतालीह। क्लास नंबर 46, खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी। शाबाश, इस पूरे को फिनिश करके एक बार स्मूथली पढ़ के सुनाए पूरे को। क्लास नंबर 46, खमीस छाए, छाए ताली, छाए ताली, 7 मार्च। छाए ताली। क्लास नंबर 46, खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी। शाबाश, थैंक यू। क्लास नंबर 46, दिस इज क्लास नंबर 46, खमीस 7 मार्च 2024 ईस्वी, राइट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वी बिगिन विद द नेम ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, जेको असां सभिनी जे दिलनि जा राज़ ॼाणंदड़ आहे ऐं असां सभिनी खे सही रस्तो ॾेखारींदड़ आहे, सिरात मुस्तक़ीम ते हलाईंदड़ आहे, गाइड कंदड़ आहे, हादी आहे, रहबर आहे, ऐं उन जे फ़ैसिलनि में जेका हिकमत आहे यकीनी तौर ते उहो इंसानु नथो सम्झी सघे। इंसानु नाक़िसुल अक़ल आहे, इंसान जो अक़ुलु कमु कोन थो करे, पर उहो जेको उनजो फ़ैसिलो आहे उहो ॾाढो भरपूर ऐं उहो एक्यूरेट हूंदो आहे। उहो केरु? उहो जंहिंजे लाइ शाह लतीफ़ भिटाई चयो त अवल अलाह वलीम आला आलम जो धणी, क़ादिर पंहिंजी कुदरत सीं क़ाइम आहे क़दीम, वाली वाहिद वहदहु राज़िक़ रब रहीम, सो साराह सचो धणी चई हमद हकीम, करे पाण करीम जोड़ो जोड़ जहान जी। दिस इज़ द पोइट्री ऑफ द ग्रेटेस्ट पोइट ऑफ द लैंग्वेज यू आर लर्निंग, दैट इज़ सिंधी, एंड हिज नेम इज़ शाह लतीफ़ भिटाई, जेतोणीकि हिते हुनजो नंढो नालो लिखियलु आहे, शॉर्ट नेम लिखियलु आहे, पर हुनजो नालो आहे शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई, एंड द पोइट्री कलेक्शन बाय शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई इज़ कॉल्ड शाह जो रिसालो, एंड द फर्स्ट चैप्टर ऑफ हिज पोइट्री कलेक्शन इज कॉल्ड सुर कल्याण। तो सुर कल्याण मथां इहो बैत वरितलु आहे ऐं इन सां असां आगाज़ कंदा आहियूं पंहिंजे हर क्लास जो, ऐं उन खां पोइ असां हीअ दुआ पढ़ंदा आहियूं जेका फ़ाइज़ा पढ़ी ॿुधाईंदी असांखे। फ़ाइज़ा साहिबा, अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम सलाम मैम, कहिड़ो हाल आहे? कीअं आहियो सर? मां ठीकु आहियां, तव्हां ठीकु आहियो? जी सर, जी मैम, इहो पढ़ी ॿुधायो सुर सारंग जी दुआ। ताईं सदाईं करी मथे सिंध सुकार, सिंध नहीं है, सिंध है, दोस्त सिंध, सिंध सुका। सिंध सुकार, दोस्त तू दिलदार, आलम सब आबाद करी। What is the chapter from which this is chosen? सुर सारंग, Sur Sarang. Sarang means? खबर ना है सर। ॿुधायो मूं पहिरें ॾींहं ते। सारंग मीन्स मॉनसून्स, चौमासीअ जी बरसाति, चौमासीअ जे बरसाति खे चइबो आहे सारंग। यानी जेकॾहिं सावण जी बरसाति वसे जून जुलाई ऑगस्ट में, त असां चवंदासीं सारंग थो वसे। सारंग इज द रेन विच फॉल्स इन द मंथ ऑफ जुलाई एंड ऑगस्ट, यानी सावन एंड भादो, सावण ऐं भदरे में जेका बरसाति पवंदी आहे उनखे असां सारंग चवंदा आहियूं, राइट। थैंक यू। एंड हू विल टेल मी वॉट इज द मीनिंग ऑफ साईम? फज़ीला, वुड यू प्लीज बी काइंड इनफ टू टेल मी वॉट इज द मीनिंग ऑफ साईम? साईम
What is the meaning of Saim? Fazila, unmute yourself. Unmute yourself, Fazila. I'm sir. Walaikum salam, ma'am. Yeah. Sir, ma, ठीक है, तमाम की है. Allah shukr hai. Fazila sahab, Saim ji mana chahe. Munja Saim. Munja Aka ya. सही. इन में शाह लतीफ कह के तो चाहे मुझे साइन अल्लाह साइंगे अल्लाह साइंगे तो चाहे एडा तो अनकंफर्म छो आयो यू मस्ट बी कंफर्म दुआ के गुरबी अल्लाह के गुरबी दुआ के मानो को तो कोन गुरबी के बी मखलूक के कोन गुरबी दुआ गुरबी अल्लाह साइंग आलम के आबाद करने जी दुआ अल्लाह साइंग खाई घुरे तो वो साइम बे उनके तो चाहे दोस्त के तो चाहे शायद वो बेला साइंगे तो चाहे शायद छो वाय शायद मुखातिब कैसा सर मुख्य ना पर तहां उन क्लास में न हो जब एक्सप्लेन कर हो न बाय द वे सर माना है ता स्लाइड्स न से आया हो सर डिची हो पर लिखण जो टाइम न मिलो आना न लिखण टाइम भले न मिले पर उन में डाडो क्लियरली बयान थेल हो पर जने मथा दुआ लिखेल तो दुआ में अस मुखातिब कैसा थी नायो बुक जले ओ पकड़ के हम किससे मुखातिब होते कैसा अस मुखातिब थी ना दुआ के का गुरबी है तो ये अल्लाह से गुरल दुआ है दुआ है तेन में दोस्त भी अला सेंगे तुचे, दिलदार भी अला सेंगे तुचे, साइम भी अला सेंगे तुचे. आई ऐसा जी मुद्दा दुआ अला सेंगे तो करे पे, राइट? थैंक यू. तो ये था साइम सदाई करीम से संदस्कार साइम यानी ऐ मेरे साई ऐ मेरे आका ऐ मेरे मालिक ऐ मेरे खालिक ऐ मुझे तखलीक करने वाले ऐ मेरी दुआ सुनने वाले ऐ मेरी मुद्दा सुनने वाले तू ये अर्ज जो है इसकी इसकी जो है तकमील कर दे इस गुजारिश की तकमील कर दे इस दुआ की तकमील कर दे. कौन सी दुआ है कि नंबर वन यह है कि करीमत सिंध सुकार सिंध को हमेशा खुशहाल रखना और दूसरा है आलम सब आबाद करी आलम सब आबाद करी सब दुनियाएं आबाद रखो जहां जहां पर कोई भी जानदार बसता है उसकी हिफाजत करो और उसको हमेशा आबाद रखो. शाइम सदाई करीमत सिंध सुकार दोस्त बिठा दिलदार आलम सब आबाद करी. व्हाट वाज द वर्ड ऑफ द डे यस्टरडे मकसूद साहब वुड यू बी काइंड एनफ टू टेल मी व्हाट वाज द वर्ड ऑफ द डे यस्टरडे व्हाट डिड वी लर्न इन दिस गस गस व्हाट व्हाट इज गस रस्तो रस्तो एन जो बियो लव्स केडो हो बियो लव्स है ना ने चार लव्स पढ़या से एन जो बियो बियो लव्स गस चौक चौदगी पेरो केड़ो है वाला सबनी को पेरो केड़ो सर पेरा पेरो यो गस ना पेरो गस ना बियो गस पेरा पर बियो लो से स्लाइड्स रिठियो ता कि या कलो न थयो जे वक्त यो पड़े से सर मावे साहब थैंक यू वेरी मच मकसद साहब मावे साहब प्लीज गाइड मी व्हाट वाज द वर्ड ऑफ द डे व्हाट वाज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ दैट वर्ड ऑफ द डे सर धगु धग न थींदो धग न धग धग छा धग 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 जेको थींदो आहे धग बि हा जेको तव्हां धग चयो न धे सां उन में दाल खे जेकॾहिं ज़ेर अचे त उहो हिकिड़ो ॿियो लफ़्ज़ थींदो आहे जंहिंखे चइबो आहे धिग या उनखे बि धिग बि चइबो आहे दैट इज़ अ क्लॉट जेको ब्लड में ठहंदो आहे जंहिंजे करे माण्हू जो मौत वाक़िए थींदो आहे यानी कंहिं बि रत जो ॻोढ़ो किथे जमा थी वञे ऐं उनजे करे ब्लड फ्लो मुतासिर थिए उनखे क्लॉट जंहिंखे चइबो आहे न त उनखे धिग या धिग बि चइबो आहे दैट इज विल बी एन अदर वर्ड सो दिस इज़ धग धग इज़ फर्स्ट फर्स्ट फॉर्म ॿी सूरत कहिड़ी हुई हिनजी हिन लफ़्ज़ जी सर गस गस थैंक यू ॿी सूरत हुनजी गस हुई टियों फॉर्म हुनजो कहिड़ो हुयो वॉट वॉज द वर्ड थर्ड थर्ड यू नो स्लाइड ऑफ द वर्ड ऑफ द डे फज़ीला कल्ह कहिड़ी हुई थर्ड थर्ड जेका स्लाइड हुई वर्ड ऑफ द डे जी वर्ड ऑफ द डे में टियों हुनजो फॉर्म चौरंगी त उर्दू में थियो न सिंधीअ में छा चइबो आहे हुनखे लफ़्ज़ कहिड़ो पढ़ियो तव्हां माना ॿुधायो था लफ़्ज़ कोन था ॿुधायो असुल लफ़्ज़ कहिड़ो हुजे जी माना तव्हां ॿुधायो चौदगी चौदगी शाबाश चौदगी ठीक है थैंक यू वेरी मच एंड व्हाट वाज द फोर्थ फॉर्म ऑफ दैट वर्ड मोहम्मद जलील साहब वुड यू बी काइंड एनफ टू टेल मी व्हाट वाज द फोर्थ फॉर्म ऑफ दैट वर्ड व्हाट डिड वी लर्न के वर्ड ऑफ द डे को चार सूरतों में हमने सीखा था तो चौथी उसकी सूरत कौन सी थी चौथी सूरत कौन सी थी रबिया साहब सर मैं सॉरी मुझे सर याद नहीं होगा बट ओके कोई बात अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम सलाम मैम
कीअं रबिया साहिब अल्हम्दुलिल्लाह मां सुठी आहियां तव्हां ॿुधायो मां सुठो आहियां अल्हम्दुलिल्लाह ऐं तव्हांजे लाइ दुआ गुआ आहियां ॿुधाईंदो त वॉट वॉज दी फोर्थ स्लाइड ऑफ द वर्ड ऑफ द डे चार सूरतों में हमने सिखा था इसको सर पीचारो पीचारो नहीं है पेचरो यह पेचरो पेच रो तीन से उसके पे पहला सा है दूसरा च तीसरा है रो पेच रो पेचरो किसको कहते हैं ट्रेल जो होती है ट्रेल उर्दू में क्या बोलते हैं उसको जो खेतों में जंगलों में क्या उसको उर्दू में क्या बोलते हैं पगडंडी पगडंडी थैंक यू तो पगडंडी को बोलते हैं ट्रेल ट्रेल इज पेच रो वो रास्ता कि जो इंसानों ने या जानवरों ने गुजर गुजर के वहां से बनाया हो को कोई पहले से कार्ड वे ना हो कोई कंस्ट्रक्टेड रोड ना हो लेकिन जानदारों के गुजरने की वजह से वो बन गया हो तो उसको कहते हैं पेचरो खेतों के दरमियान से जंगलों के दरमियान से जहाँ से वुड्स हट गए हो और वहां पर उगना छोड़ दिया हो मुख्तलिफ जड़ी बूटियों ने तो वहां पर एक रास्ता सा बन जाता है तो दैट वॉज पेचरो अच्छा आज का लफ्ज जो है वही साइम कि मैंने मीनिंग पूछी जिस दिन मैं एक्सप्लेन कर रहा था दो दिन पहले साइम सदाई करी मत संस्कार वाली दुआ उस दिन मैंने साइन लफ्ज की मीनिंग बताई थी गो के वर्ड ऑफ द डे में नहीं बताई थी लेकिन आज मैं उसका मैस्कुलाइन और फेमिनाइन बाज़ाब्ता तौर पर वर्ड ऑफ द डे में बताऊंगा गो के उसका मैस्कुलाइन रिपीट होगा जो कि दो दिन पहले वाला था वो मीनिंग बताई थी इस बैद की एक्सप्लेनेशन बताते हुए इस बैत को एक्सप्लेन करते हुए लेकिन आज बाज़ाब्ता तौर पर उसको शामिल करते हैं वर्ड ऑफ द डे में ताकि उसकी समझ आ जाए और ये भी समझ आ जाए कि अगर आपकी जुबान सिंधी नहीं है आपसे कोई साई कह के मुखातिब हो रही हैं और वो खातून हैं तो आप जवाब में क्या कहेंगे साई का मोनस क्या होगा तो ये बहुत कम लोगों को पता होता है तो इसको हम दो फॉर्म्स में यानी मैस्कुलाइन और फेमिनाइन में करते हैं सबसे पहले आ जाते हैं उसी वर्ड पर जिसकी एज मीनिंग मैं आपको बता चुका हूँ साइन साइन लफ्ज बुनियादी तौर पर इसका सेंस समझना चाहिए ये इंतहाई एक सेक्रेड वर्ड है इसको कहीं भी अगर तंज में इस्तेमाल होते हुए आप देखें तो यू हैव टू डिस्करेज इट बिकॉज ये एक ऐसा सेक्रेड वर्ड है कि ये अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है फिर मिजाजी खुदा के लिए इस्तेमाल होता है उस्तादों में भी इंतहाई काबिल एहतराम उस्ताद जो होता है उसके लिए साइन इस्तेमाल होता है मुर्शिद के लिए इस्तेमाल होता है ग्रेट ग्रैंड फादर्स के लिए इस्तेमाल होता है बड़ों के लिए इस्तेमाल होता है मतलब हमारे यहाँ मुख्तलिफ रिश्तों में पढ़ाते हुए मैंने आपको बताया था कि चाचा तो सबको बोलते हैं चाचू चाचा चाचू छोटे चाचा को बोलते हैं अक्सर लेकिन जो सबसे बड़े होते हैं ताया जो होते हैं उनको चाचा साईं बोला जाता है दादा को दादा साईं बोला जाता है नाना को नाना साईं बोला जाता है इस कदर काबिल एहतराम ये लफ्ज़ है तो अगर क्योंकि इसमें इसको दरमियान में वो लोग के जो जुबानों को नफाक का बायस बनाने की नाकाम कोशिश करते हैं तो उनकी तरफ से इस किस्म के मीम्स आपने देखे होंगे साईं तो साईं साईं का कुत्ता भी साईं साईं तो साईं साईं का ये भी साईं तो साईं वॉज यूज पर्टिकुलरली फॉर एड्रेसिंग दोज पीपल हु बिलोंग टू कंट्री साइड जो शहरों से ताल्लुक नहीं रखते तो शहरी लोग अपने आप को कुछ समझते हैं मैं हैदराबाद में रहता हूँ मैं तो सखर में रहता हूँ मैं तो लाहौर में रहता हूँ बाकियों को कहा जाता है पेंडू है तो उन पेंडुओं के लिए वो ये लफ्ज इस्तेमाल किया गया था कि जो बेचारा अपने अटायर में अपने कंडक्ट में सादा हो सादा लो हो तो उसको कहते थे कि भाई साई है यानी पैसे वाला हो लेकिन वो पढ़ा लिखा ना हो या पढ़ा लिखा कम लगे या उस सोसाइटी में उठने बैठने जैसा ना हो तो तंजिया तौर पर इस्तेमाल होता नो Extremely not. This is extremely respectable word. जब अल्लाह मियां के लिए इस्तेमाल होता है अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है तो उससे बढ़कर तो कोई और बात नहीं हुई लेकिन इंसानों के लिए भी इस्तेमाल होता है इंतहाई काबिल एहतराम इंसानों के लिए इस्तेमाल होता है आप अपने टीचर को सर बोलते हैं लेकिन उन टीचर्स में से जो सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम होते हैं आप उनको साईं भी बोलते हैं तो साईं बड़ा काबिल एहतराम लफ्ज़ है ठीक है उसका मतलब होता है मोहतरम मालिक आका इंतहाई काबिल एहतराम फिर मैंने ब्रैकेट में ये भी वजाहत उस दिन भी की थी आज भी कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला या मिजाजी खुदा के लिए इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है खवातीन यानी बीवियाँ अपने शोहरों को साईं बोलती हैं पहले तो ये रवाज था कि नाम नहीं लिया जाता अब तो खैर नाम लिया जाता है कोई मसला नहीं है लेकिन साईं फिर भी एक अच्छा लफ्ज़ समझा जाता है एहतराम देने के लिए अपने खावंद को एहतराम देने के लिए मतलब की बात यह है कि खावंद के लिए जो खावंद लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो भी अल्लाह ताला के लिए भी इस्तेमाल होता है आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी इस्तेमाल होता है
यानी वह दौला शरीक लहू जन्हे चयाई, ये शाह लतीफ का बैत है। खावंद खास खलके मोहम्मद मुकाए, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार करते हुए कहते हैं कि वह दौला शरीक लहू, जब अपनी वहदत का इकरार करवा लिया उन्होंने। ये उनकी मुख्तलिफ यानी सुर कल्याण में एक सीरीज है अभ्यात की, तकरीबन 8-10 अभ्यात हैं उसमें, जो शुरू होते हैं वहदहू ला शरीक लहू से। और इसकी इसके मायने आपको पता है कि वहदहू ला शरीक लहू यानी अल्लाह वाहिद है और उसका कोई शरीक नहीं है। जब ये कहलवा दिया उसने, जब वहदत का इकरार करवा लिया, तो खावंद खास खलके मोहम्मद मुकाए, उसके बाद दूसरा हिस्सा हमारे कलमे का जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर खावंद लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, लेकिन खावंद हम खुद अल्लाह तबारक ताला को भी कहते हैं, और खावंद शौहर को भी कहा जाता है। मिजाजी खुदा इसलिए कहा जाता है, हकीकी खुदा जो हमने नहीं देखा लेकिन हर जगह मौजूद है, हमारे दिलों में मौजूद है, जो हमारी मुद्दा दुआ सुनता है, जिसके नाम से हम हर काम का आगाज करते हैं। दिन में कितनी बार आप कहते होंगे बिस्मिल्लाह? मैं समझता हूँ कि दर्जनों बार तो कहते होंगे हर काम की शुरुआत में, अच्छे बच्चे तो कहते हैं। तो कहने का मकसद ये कि साईं और खावंद इंतहाई मोहतरम अल्फाज हैं और उनको हर जगह इस्तेमाल नहीं किया जाता, और तंजन तो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो आज का वर्ड ऑफ द डे है मुजक्कर है, ये लफ्ज मुजक्कर है, याद रहे साईं, और साईं उसी में से निकला है, क्योंकि सा जो मीम है वो लाहका है, वो जिस लफ्ज के साथ लगता है, यानी मेरे यारम यानी मेरे यार, महबूबम यानी मेरे महबूब, संदम यानी मेरा, मीम जिसमें भी लगता है ना, तो उसमें जैसे अरबी में ये जो है जिसके साथ लगे, अखी यानी मेरा भाई, इस्मी यानी मेरा नाम, जिस लफ्ज के साथ वो लगे, आबी आप यानी पानी, आबी यानी मेरा आप मेरा पानी, तो मेरी आंखों का पानी, तो इस तरह से जो है ये जिसके साथ भी लगता है, उम्मी अम्मी यानी मेरी माँ, उससे उम्मी मेरी माँ, अबी यानी मेरे अब्बा, वालिद के लिए जो इस्तेमाल होता है, अखी यानी मेरे भाई, ये जिसमें लगता है वो यूं समझे कि उसका लाहका है। तो इसी तरह से मीम जो है सिंधी में वो लाहका है, जिसके साथ लगता है तो वो मेरे या मेरी या मेरा की मीनिंग में इस्तेमाल होता है। तो साई को हिज्जे करेंगे सीन अलिफ जबर सा हमजा ये नून जेर ई, सीन अलिफ जबर सा हमजा ये नून जेर ई, साई मीन्स मुजक्कर, सर मोस्ट रेस्पेक्टेड मोस्ट वेनरेटेड, साइन इस तरह से प्रोनाउंस किया जाएगा, साइन, अंडरस्टैंड। अब इसका मुअन्नस, अगर मैं किसी खातून को, काबिल एहतराम खातून को मुखातिब करना चाहूँ, मैं अगर अपनी वालदा का जिक्र करना चाहूँ, और एहतराम के साथ, कर जाहिर है कि वालदा का जिक्र एहतराम के साथ किया जाता है, ऐसे भी कह सकता हूँ मेरी अम्मी, मुझी अम्मा, मुझी अम्बड़, लेकिन ये भी कह सकता हूं कि मेरी अम्मा सायण, मुंजी अम्मा सायण, द वर्ड फॉर द फेमिनाइन, वर्ड फॉर द फेमिनाइन ऑफ साई इज सायण, सायण मीन्स मोहतरमा, नहीं मोहतरमा छोटा लफ्ज़ है, उसको मल्टीप्लाई कर दें उसके एहतराम को 20 से या 30 से, तो ये हो जाता है सायण, इंतहाई काबिल एहतराम। कैसे हिज्जे होगा? सीन अलिफ्सा, उसी तरह से सीन अलिफ्सा, इसके हुए दो हिस्से साई के, सा ई सा ई, स्लाइस करते हैं ना लफ्ज को हिजे करते हैं। इसके हो गए तीन हिस्से, पहला लफ्ज हुआ सा, दूसरा हुआ ए अलिफ और नून गुना ए, दूसरा हुआ ए, तीसरा हुआ णे, इसके तीन हिस्से हैं, इसके हैं दो से सा ई सिंपल, इसके हैं तीन हिस्से, सा पहला हिस्सा सीन अलिफ जबर सा, दूसरा है ए अलिफ नून गुना जेर ए, तीसरा है ऋण नून जेरण, साइण मुअन्नस, साइण यानी काबिल एहतराम, मुअन्नस के लिए, मोहतरमा मालिकन आका, इंतहाई काबिल एहतराम मुअन्नस के लिए, मैम मोस्ट रेस्पेक्टेड मोस्ट वेनरेटेड फॉर फेमिनाइन इज कॉल्ड साइण, लफ्ज हुआ साई और उसका दूसरा लफ्ज हुआ यानी उसका फेमिनाइन हुआ साइण। इज इट क्लियर? यू कैन आस्क इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस। और आपको पता है कि इंतहाई काबिल एहतराम के लिए इस्तेमाल होता है अम्मा सायण, दादी सायण, नानी सायण, ठीक है, इस तरह से इस्तेमाल होता है, मुझे पड़नानी सायण, यानी इस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। या फिर हम अगर जिक्र करेंगे वो महातुल मोमिनीन का, तो जाहिर है उससे ज्यादा काबिल एहतराम कौन हो सकता है। अगर हम जिक्र करेंगे खातून जन्नत का,
यानी आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे में से किसी का भी जिक्र करेंगे तो हम साइन इस्तेमाल करेंगे, जिस तरह से बीबी लफ्ज कहा जाता है ना, तो हम कहेंगे कि अम्मा आयशा साइन, हम तो अम्मा कहते हैं, और महातुल मोमिनीन है यानी हजरत बीबी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र हो, या हजरत बीबी खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र हो, या हजरत बीबी फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र हो, तो हम जो है बीबी कहते हैं एहतराम से, अम्मा तो कहते ही हैं, तो सिंधी में कहते हैं अम्मा सायण, अम्मा आयशा सायण, अम्मा खदीजा सायण, उम्मातुल मोमिनीन है वो, यानी उम्मत की माएँ हैं, तो वो अम्मा की नस्बत भी हम लगाते हैं और फिर इंतहाई काबिल एहतराम है तो सायण लफ्ज लगाते हैं। अब आपको अंदाजा होगा कि जो लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल हो मुजक्कर वाला और जो मुअन्नस वाला इतनी बड़ी हस्तियों के लिए इस्तेमाल हो, तो वो जिनके लिए आप इस्तेमाल करेंगे तो वो कितने काबिल एहतराम होंगे। तो ये इंतहाई सेक्रेड अल्फाज हैं जो कि बहुत कम लोगों के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन जब इस्तेमाल होते हैं तो वो उसका पूरे तकद्दस के साथ इस्तेमाल होते हैं, ऐसे उनको तंजन इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो दिस वॉज द वर्ड ऑफ द डे। हु विल टेल मी व्हाट वॉज द सेंटेंस ऑफ द डे यस्टरडे? कल जो जुमलो कहो हो, व्हाट वॉज द सेंटेंस ऑफ द डे यस्टरडे? वुड यू बी काइंड इनफ टू टेल मी व्हाट वॉज द सेंटेंस ऑफ द डे यस्टरडे? तव पाण वॉलंटियर कयो, मां जेकॾहिं पुछां ऐं तव्हां चओ त मां न हुयुमि त पोइ ॾाढो अजीब लॻंदो आहे, त इफ यू आर नॉट देयर त पुछण अजीब लॻंदो आहे। फज़ील साहिब तव्हां ॿुधायो सर, कल जो जुमलो दिल खोटी उज़र हज़ार, दिल खोटी उज़र हज़ार, इहो छा आहे, इहो जुमलो छा आहे सर? इडियम आहे, पहाको, इडियम पहाको आहे, चवणी आहे, राइट। इन जो मतिलबु छा आहे? मतलब यो त दिल में खोटा पो बहाना हज़ारन। ओके, थैंक यू रबिया साहिबा, इसका मतलब क्या होगा, कहाँ इस्तेमाल होगा ये लफ्ज दिल खोटी उज़र हज़ार? ये जब यूज होगा जब हमें कोई काम करना हो या ना करने के बहाने देने। ओके, ठीक है, खास तौर पर ना करने के बहाने। दिल खोटी का मतलब ये है कि वी आर नॉट, वी डोंट वांट टू डू दैट। करने का तो अच्छी बात है कि भाई वो कम काम करने का बहाना आप ढूंढ रहे हैं, लेकिन आप वो काम नहीं करना चाहते उसके लिए बहाने ढूंढ रहे हैं, तो उसको उस ऐसे मौके पर कहा जाता है दिल खोटी उज़्र हज़ार। थैंक यू रबिया साहिबा, थैंक यू फजीला साहिबा। आज का जुमला जो है वो जुमला है जो हम रोज इस्तेमाल करते हैं, खासतौर पर जब आपके साथ, मतलब जब आप पहली मरतबा मुखातिब होते हैं तो हाल अहवाल हम लेते हैं एक दूसरे का सिंधी में। लेकिन मैंने ये नोट किया है कि आप सब जो है वो, उसमें मेरा कसूर है, वो कसूर यह है कि एक ही अंदाज में मैं आपसे पूछता हूँ तो वो एक ही अंदाज आपको पता है, हालांकि हाल चाल मालूम करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, तो दो तीन तरीके और सीख लेते हैं और जाहिर है उसको रिस्पॉन्ड करने के तरीके भी सीख लेते हैं। जैसे इंग्लिश में पूछा जाता है हाउ आर यू, एक पहला तरीका, दूसरा है हाउ आर यू डूइंग, सो व्हाट्सअप, ये मुख्तलिफ तरीके हैं ना आप पूछते हैं, हाल अहवाल पूछते हैं। तो आज जली साहब यू हैव अ क्वेश्चन? सर मेरा थोड़ा सा इसमें ना मुझे जो मुश्किल पेश आती है वो होती है आए हो, आया, और ये आहे, ये ना इसमें डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता मैं जब ये हाल अहवाल पूछ रहा होता हूँ, तो ये थोड़ा सा, अगर कल आपने थोड़ा बताया था बट इसमें मैं आपको वर्बली एलिबरेट कर लेता हूँ, कल इसकी स्लाइड बनाकर आपको बता दूंगा। और हेल्पिंग वर्ब्स जो है, वैसे हेल्पिंग वर्ब्स मेरे उसमें सीरीज में कल नेक्स्ट वीक आ रहे हैं हेल्पिंग वर्ब समझाने के लिए, आज मैं सिंपल वर्ब का तारुफ करवाऊंगा, लेकिन वर्बली मैं आपको बता देता हूँ। आयो मीन्स है, मतलब सेकेंड पर्सन के लिए, आयो मीन्स है, वो जमा के लिए काबिल एहतराम के लिए इस्तेमाल होता है। आया मीन्स हूँ मैं, आया अपने लिए फर्स्ट पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है, आहे थर्ड पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है, आहे थर्ड पर्सन के लिए, हुन जो नालो असलम आहे, हू पंहिंजे घर खुश वेठो आहे, द पर्सन हू इज नॉट हेयर, नीदर आई नॉर यू, बट द थर्ड पर्सन आई एम टॉकिंग अबाउट, ही इज सिटिंग इन हिज होम और ही इज समवेयर एल्स। तो या फिर वो बेजान चीज भी हो सकती है कि दादू कराची खां 100 किलोमीटर परे आहे, आहे उसके लिए इस्तेमाल होता है। अगर वो थर्ड पर्सन जमा में है तो आहे न, सिंगल है तो आहे, जमा में है तो आहिन, मैं अपने लिए इस्तेमाल करूंगा, अगर सिंगुलर हूं तो कहूंगा आए हाँ, मां खुश आए हाँ, दो बंदे हैं या हम जमा में हैं तो हम कहेंगे असा खुश आयूं, आए हाँ और आयूं फर्स्ट पर्सन के लिए, आई हो सेकंड पर्सन के लिए। जब आप कहते हैं कि तव्हांजा कहिड़ा हाल आहिन या तव्हांजो कहिड़ो हाल आहे, तो हाल इज थर्ड पर्सन, तो आप कहेंगे, अगर जमा में पूछ रहे हैं आपके कैसे हाल हैं, तो आप कहेंगे तव्हांजा कहिड़ा हाल आहिन, आहिन और आहियूं
सिंगुलर और प्लूरल थर्ड पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है, या तव्हां जो कहिड़ो हाल आहे, ये आप थर्ड पर्सन के लिए इस्तेमाल करें। तव्हां कीअं आहियो, अगर आप कहेंगे तव्हां, आई एम टॉकिंग अबाउट यू, तव्हां कीअं आहियो, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट यूअर हाल, यूअर हाल इज थर्ड पर्सन, यू आर सेकेंड पर्सन। तो आहियो यानी सेकेंड पर्सन, आया या आहियूं इज फर्स्ट पर्सन, आहिन या आहे इज थर्ड पर्सन। इसकी तफसीली स्लाइड्स में आपको कल परसों बता दूंगा। वैसे हम नेक्स्ट वीक इसको हेल्पिंग वर्ब्स का जिक्र करेंगे, आज सिर्फ वर्ब का हल्का सा तारुफ पेश करूंगा, वर्ब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का थोड़ा सा एक नई चीज आपकी खदमत पेश करूंगा। लेकिन फिल वक्त मैं जो बात कर रहा था कि हालवा जब लेते हैं तो उसके दो तीन तरीके हैं और आप उसको चेंज करके कह सकते हैं। यानी एक ही तरीके, एक तरीका आ गया आपको, ताँ कि आए हो इज अ क्वेश्चन, मैं ठीक आया, मैं सेहतमंद आया, मैं तंदुरुस्त आया, मैं सुठो आया या मैं सुठी आया, दीज ऑल आर करेक्ट आंसर्स। बट यू शुड नो हालवा लेना इन टू टू थ्री स्टाइल्स सो दैट यू मे चेंज, ठीक है, अलग अलग स्टाइल। तो सबसे पहले पूछने का आते हैं, तव्हां जो कहिड़ो हाल आहे, सिंपल है, आपका क्या हाल है। तव्हां इज यू, काबिल एहतराम के लिए या जमा के लिए, तव्हां इज आप, जो इज का, कहिड़ो कैसा, हाल हाल, आहे है, ठीक है। अगर इसको जमा में कहेंगे तव्हां जा, आपके कैसे मिजाज हैं, आपके कैसे हाल हैं, तो हम कहेंगे तव्हां जा, जो जा हो जाएगा, कहिड़ो कहिड़ा हो जाएगा, हाल हाल हो जाएगा, आहे आहे न हो जाएगा। लेकिन आप उसको सिंगुलर में ही फिलहाल लें, ज्यादा कंफ्यूज ना हो। आपका क्या हाल है, हाउ आर यू डूइंग, तव्हां जो कहिड़ो हाल आहे, त व हां तेज बर त वाज़ेरे बे हे अलिफ नून गुना ज़बर हां, तव्हां जो जीमा जो, तव्हां जो कहिड़ो काफ ज़बर क हे ज़ेरे हे डेवाड़ो, कहिड़ो हाल हे अलिफ ज़बर हा लाम पेश लु हाल आहे अलिफ मदा आइए हे आहे, तव्हां जो कहिड़ो हाल आहे, हाउ आर यू डूइंग, आपका क्या हाल है। सिंपलेस्ट वे ऑफ आस्किंग दैट हाउ आर यू डूइंग, ठीक है। दूसरा तरीका, तव्हांजी सिहत कीअं आहे, ये पूछ सकते हैं, तव्हांजी सिहत कीअं आहे, आपकी सिहत कैसी है, हाउ इज़ योर हेल्थ, ठीक है। तव्हांजी सिहत, तव्हां वैसे ही हिजे हो गया, तेज़ बरत बाज़ देर पे, इस पर मैं हमेशा अम्हा और तव्हां पर मिसाल देता हूँ, मुतनबे मुतनबे की मिसाल देता हूँ, मुतवज्जे के मुँह अलग है, त अलग है, व अलग है, इसमें भी त अलग है, व अलग है, ये तोहान पहले पढ़ा करते थे, अब भी कुछ दोस्त पढ़ते हैं, यह त व त अलग है, व अलग है, स्लाइस करेंगे ना, त अलग है, व अलग है, हाँ अलग है, ठीक है। तम हा तेज अबर त वाजेरे वे तब हाँ हे अलिफ नून गुना जबर हाँ जी जी में जेरी जी तवा जी, अभी जो हमने की मश्क ये उसका है, जी में जेरी जी तवा जी सेहत स्वाद जेरे से हे जबरा तेज अबर त सेहत किया काफ ये जेर की हमजा नून जबर अ काफ ये जेर की सॉरी काफ ये जेर की हमजा नून जबर अ किया आहे अल्फ मदा है ये है आहे, आपकी सेहत कैसी है, तुम्हारी सेहत किया आहे, हाउ इज योर हेल्थ, ये दो स्ट्राइक्स हैं पूछने के। अब आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, ठीक है, मां बिल्कुल ठीक ठाक आए हैं, ये जवाब है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं, मीनिंग बताने की जरूरत नहीं, मां इज मैं, बिल्कुल इज बिल्कुल, ठीक ठाक इज ठीक ठाक, आया इज हूं, मां मी मलिफ नून गुना जबर मां बिल्कुल, बे जरे बे बिल आम जरे बिल काफ लाम पेश कुल बिल्कुल ठीक ठीक ठे जे ठीक काफ पेश को ठीक ठाक ठे अलिफ जबर ठा काफ पेश को ठाक आहिया अलिफ मदा हे जरे हे ये अलिफ नून गुना जबर या आहिया मां बिल्कुल ठीक ठाक आया मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं आई एम परफेक्टली फाइन मां बिल्कुल ठीक ठाक आया, ठीक है। अब ठीक ठाक की जगह पर मां बिल्कुल सेहतमंद है या चेंज हो सकता है, मां बिल्कुल तंदुरुस्त आया, मां बिल्कुल खुश चंगो भलो आया, मां बिल्कुल सुठो आया, मां बिल्कुल टाइट आया, मां बिल्कुल होता है ना, आप फ्रीक्वेंटली बोलते हैं मैं एकदम झकास हूं, आप मुख्तलिफ जवाब देते हैं, तो ठीक ठाक की जगह पर आप ये ऑब्जेक्ट चेंज कर सकते, कोई भी इसमें आ सकता है, कोई भी मुस्बत जवाब इसमें आ सकता है, सेहतमंद आ सकता है सॉरी तंदुरुस्त आ सकता है, अच्छा आ सकता है, सुठो आ सकता है, सुठी आ सकता है, अगर आप फीमेल हैं तो ठीक ठाक दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, लेकिन
में सुठो और सुठी अलग अलग इस्तेमाल होता है, जो नेक्स्ट स्लाइड में हम आपको बताते हैं कि मां ॾाढो सुठो आया या सुठी आया, यानी मैं अच्छा हूं, मैं बहुत अच्छा हूं या अच्छी हूं। अगर आप खातून हैं तो सुठी आया इस्तेमाल करेंगे, ये अगर आप में से बहुत सारे जो एक्सट्रीम लर्नर्स हैं वो जवाब देते हैं सर मां सुठी आया, सर मां ॾाढो सुठो आया। ॾाढो इज एक्सट्रीमली, अगर ॾाढो नहीं भी इस्तेमाल करेंगे मां सुठी आया मीन्स आई एम फाइन, आई एम गुड, आई एम एक्सट्रीमली नीचे आया ना, वो ॾाढो इज यूज फॉर वेरी एक्सट्रीमली, जोर दे रहे हैं आप उस पर, आप उस पर स्ट्रेस दे रहे हैं कि न सिर्फ अच्छा हूं बल्कि बहुत अच्छा हूं, यानी अल्लाह की मेहरबानी। मां ॾाढो सुठो आए हाँ या मां ॾाढी सुठी आए, चेंजेस एज पर जेंडर। माँ मीम अलिफ जबर, मीम अलिफ नून गुना जबर माँ, डाढ़ो डाल अलिफ जबर डा, ढाल वा जबर ढो, डाढ़ो मीन्स बहुत सुठो, सीन पे सु ठे वठो सुठो या सुठी, सीन पे सु ठे जेरे ठी सुठी, आहिया अलिफ मदा हे जेरे हे, ये अलिफ नून गुना जबर या आहिया, माँ ॾाढो सुठो आया या माँ ॾाढी सुठी आया, मैं बहुत अच्छा हूँ या मैं बहुत अच्छी हूँ, आई एम एक्सट्रीमली गुड। आप ये जवाब देते रहते हैं, लेकिन मैंने वही जो लैंग्वेज स्किल है उसको एड्रेस किया कि लिखा कैसे जाएगा, अगर आप ये लिखना चाहें तो ये ऐसे लिखें, मराठा सुठा है, अल्लाह का शुक्र है, ये भी एक तरीका है, जैसे आसिफ इकबाल साहब कहते हैं अल्लाह का शुक्र है मैं खुश हूँ, अल्लाह जो शुक्र आए मैं खुश आए, खाली ये भी कह सकते हैं अल्लाह जो शुक्र आए ये भी कह सकते हैं मैं खुश आया, ये दो यानी ये जो जुमला है दो हिस्सों में इसका कोई भी हिस्सा कहेंगे तो भी जवाब सही है, अल्लाह जो शुक्र आए भी उसके जवाब है, मां खुश आए भी उसके जवाब, लेकिन एक साथ कहेंगे तो परफेक्टली एक जुमला आएगा, अल्लाह जो शुक्र आए मां खुश आए, अल्लाह का शुक्र है मैं खुश हूँ, थैंक गॉड आई एम हैप्पी, अल्लाह जो शुक्र, अलिफ अलिफ जबर लाम लाम शद अलिफ ला हे जबर, कैसे इसको हिज्जे करेंगे, लाम लाम ये दो लाम आ रहे हैं, लाम लाम शद अलिफ ला हे जबर अल्लाह, वैसे शद सिंधी में उमूमी तौर पर नहीं आती लेकिन अल्लाह और मोहम्मद ये दोनों ऐसे नाम हैं कि अगर मोहम्मद कहेंगे तो अजीब सा लगेगा, तो उसमें अरबी से ही एराब उधार लेकर हम अल्लाह का नाम परफेक्टली लेने के लिए जो है ये कोशिश करते हैं, तो अलिफ जबर लाम लाम शद अलिफ, ये ऊपर शद के ऊपर जो ये अलिफ है खड़ा अलिफ इसको कहते हैं, जैसे पहले पहले मुर्तजा मुस्तफ़ा इसहाक इस्माइल में बताया था ये खड़ा अलिफ आता है, ठीक है, तो इसको जैसे करेंगे अलिफ जबर लाम। मैं आपको चौथा तरीका बता रहा था इसका, चौथा या तीसरा है कि किस तरह से हाउ टू रेस्पॉन्ड टू समबडी इफ समबडी आस्क दैट हाउ इज डूइंग, तो उसका जवाब कैसे दिया जाए, तो अलिफ अलिफ जबर लाम लाम शब्द अलिफ लॉ हे जबर है अल्लाह जो जी मा जो, अल्लाह जो जी मा जो, शुक्र शीन पेश शु काफ पेश कु रे पेश रु शुक्र आहे अलिफ मदा हाय है आहे, अल्लाह जो शुक्र आहे, फिर कॉमा आएगा या फुल स्टॉप आएगा दोनों आ सकते हैं, माँ मीम अलिफ नून उन्ना जबर माँ माँ खुश खे वा पेश खु शीन शीन पेश सु खुश मैं खुश आहिया अलिफ मदा हे जरे है ये अलिफ नून उन्ना जबर या आहिया अल्लाह जो शुक्र आए माँ खुश आया, इसमें मुजक्कर मोनस दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, माँ खुश आया इस खुश लफ्ज जो है दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, मोनस भी खातून भी कह सकती हैं हजरत भी कह सकते हैं, अल्लाह जो शुक्र आए माँ खुश आया, अल्लाह का शुक्र है मैं खुश हूँ, थैंक गॉड आई एम हैप्पी, अल्लाह जो शुक्र आए माँ खुश आया, दिस कैन बी वन ऑफ दी रेस्पॉन्सेज वेन समबडी आस्क हाउ आर यू, और एक रेस्पॉन्स ये भी हो सकता है मुझो हाल बिल्कुल ठीक आहे, मुझो हाल बिल्कुल ठीक आहे, मुझो हाल बिल्कुल ठीक आहे, तो मेरा हाल बिल्कुल ठीक है, मुझो मीम नून पेश मुन मु मीम नून गुना पेश मु हे नून गुना जेर हे जी मा जो मुझो हाल हे अलिफ जबर हा लाम पेश लो हाल मुझो हाल बिल्कुल बेजेर बे, इसको मैं एराबी दे दूं और सॉरी now I have to share this screen again. I hope you can see my screen now. So I will have to give this, एराब इस पर मैंने गलती से नहीं दी, तो इसको साथ साथ हिज्जे करते हुए मैं देता जाता हूँ, मीम नून ये पहला हिस्सा, मीम नून पेश मो
नून गुन्ना जेर हे मोह हे जो जीमा जो सॉरी जीमा जो मोह जो हाल हेर जबरहा लाम पेशलो हाल मुझो हाल बिल्कुल बेजेरे बे बे लाम जेरे बिल काफ लाम पेशकुल बिल्कुल ठीक ठीक थे जेरी ठीक काफ पेशको ठीक आहे अरखमदा हाय है आहे मुझो हाल बिल्कुल ठीक आहे आई एम परफेक्टली फाइन मुझो हाल बिल्कुल ठीक आहे आई एम परफेक्टली फाइन। तो पूछने के अंदाज जो है हाल चाल पूछने के अंदाज मुख्तलिफ हो सकते हैं। वैसे अगर आप कहते हैं कि ताँ की आए हो भी परफेक्टली फाइन है, लेकिन अगर आप चाहें कि चेंज हो कि तीन लोगों से आप हाल अहवाल कर रहे हैं ताँ चौथा देकर इस हाल अहवाल करने जो तरीको हिकड़ो हुए बेसा भी होजे टे सा टे हो कॉपी पेस्ट ना होजे तो ताँ हिकड़े का पुछी वो ताँ की आए हो बे का पुछी वो ताँ जो कड़ो हाल आए टे का पुछी वो ताँ की सेहत की आए। अब इसका जवाब होगा या तीन लोग आपसे पूछ रहे हैं चार लोग आपसे पूछ रहे हैं। अगर आप सिर्फ कहेंगे मासुठियाँ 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 तो आपको खुद रिपीटेशन अजीब लगेगी। तो अलग अलग जवाब आते हो सकते हैं। माँ बिल्कुल ठीक ठाक आए हैं इस वन आंसर मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। माँ डाडो सुठो है या माँ डाडी सुठी है मीन्स मैं बहुत अच्छा हूँ या बहुत अच्छी हूँ आई एम एक्सट्रीमली गुड। सेकेंड स्टाइल थर्ड स्टाइल अल्लाह जो शुक्र है माँ खुश आए अल्लाह का शुक्र है खुश हूँ। तीसरा मुझे हाल बिल्कुल ठीक है मेरा हाल बिल्कुल ठीक है मुझे हाल बिल्कुल ठीक है आई एम परफेक्टली फाइन। सो दीज आर द स्टाइल्स इन विच यू कैन गिव हाल अहवाल टू ईच अदर। यू कैन एक्सचेंज योर कंडीशन व्हाट आर यू अप टू विद ईच अदर। एनी क्वेश्चंस अबाउट दिस एनी क्वेश्चंस अबाउट द वर्ड ऑफ द डे और द सेंटेंस ऑफ द डे एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क इफ यू वांट टू। ओके सो बिफोर डूइंग एक सेगमेंट है जो आपको बताया कि रबिया साहब ये क्वेश्चन सर एक वर्ड यूज होता है चाक, हाँ चाक जी कि चाक मुझे का तबीयत मतलब चाक ना आए। हाँ नहीं मुझे तबीयत चाक ना है नहीं माँ चाक ना है। चाक मीन्स अच्छा होना चाक मीन्स सेहतमंद होना। मैं आपको बताता हूँ दो अल्फाज हैं और उनमें फर्क बता देता हूँ। अच्छा वो आपने ये सवाल किया। एक लफ्ज होता है चाक ठीक है वो ये है चाक सॉरी चाक ठीक है। इसको हिजे करेंगे चे अलिफ चा चे अलिफ जबर चा काफ पेशक चाक यानी ठीक ठीक है सेहतमंद। माँ चाक नाह्या या माँ चाक आह्या ठीक है एक लफ्ज होता है। दूसरा लफ्ज भी सीख लें वो है काफ किताब वाली काफ से ठीक है चाक। इसका मतलब है आपने सुना सीना चाक होना आप लोगों ने सुना होगा सुन रखा होगा। चाक यानी किसी चीज को कट लगा हुआ यानी चाक यानी जख्मी कोई चीज किसी चीज को आप कट लगा दें तो उसको कहते हैं चाक। सीना चाक करना यानी सीने को कट लगाना। सर चाक करना यानी सर को कट लगाना सर कलम कर देना यानी बिल्कुल धड़ से अलग कर देना। चाक इज फाइन ठीक है। एक स्टाइल ये भी लिख लेते हैं एक स्लाइड में ऐड कर लेता हूं कि ये जवाब भी आप दे सकते हैं कि माँ चाक आया ये भी आप कह सकते हैं माँ चाक यानी ये जवाब आप दे सकते हैं माँ चाक आया ठीक है माँ चाक आया या अल्हम्दुलिल्लाह भी कह सकते हैं उसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह माँ चाक आया ठीक है। चाक लफ्ज की मीनिंग है सेहतमंद। तो माँ मीम अलिफ जबर मीम अलिफ नून गुना जबर माँ चे अलिफ जबर चा काफ पेश को चाक को आहिया अलिफ मदा है दे ये अलिफ नून गुना जबर या आहिया अल्हम्दुलिल्लाह मा चाक आहिया ये कह सकते हैं कि बाय दी ग्रेस ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी आई एम हेल्दी ठीक है। और अगर आया की जगह पर नाया आएगा अल्हम्दुलिल्लाह कट जाएगा मैं चाक नाया मीन्स मैं ठीक नहीं हूं मैं अच्छा नहीं हूं यानी उस सूरत में जब इफ यू आर नॉट फीलिंग वेल मैं चाक नाया मीन्स मेरी तबीयत ठीक नहीं है। असलम चाक नाहे असलम ठीक नहीं है। असमा चाक नाहे असमा ठीक नहीं है असमा की तबीयत ठीक नहीं। तो चाक लव्स थैंक यू फॉर रिमाइंडिंग दिस चाक इज हेल्दी। लेकिन ये याद रखिएगा कि चाक जो है वो इसकी मीनिंग है हेल्दी ठीक है। आप लिख लें भले इसके साथ के सॉरी आप इसके साथ लिख लें इसका मतलब है सेहतमंद और इसका मतलब है
क्या कहेंगे, कीर लगल या कटेल, कटा हुआ, ठीक है उर्दू में लिख सकते हैं कटा हुआ। चाक इसको बोलते हैं, चाक इसको बोलते हैं चाक, ये दोनों में फर्क है। ये दोनों अल्फाज आप लिख लें, ये सेहतमंद कहते हैं, चाक कहते हैं सेहतमंद को, और एक सेकेंड, और वो वाला चाक जो है वो है कटा हुआ। ये वहां पर इस्तेमाल होता है, शायरी में एक सनद होती है जिसको कहते हैं तजनी से ताम, उसका नाम मैं वैसे ही आपको बता रहा हूँ, लेकिन उसमें ये होता है कि एक ही लफ्ज मुख्तलिफ मायनों में जब इस्तेमाल होता है तो उसको इस्तेमाल किया जाता है। सिंधी में एक मशहूर गजल है, जने खां अख लगी तो सा तने खां अख लगी ना है, यानी जब से मेरी तुमसे आंख लगी तब से मेरी आंख लगी नहीं है, अब अख लगी ना है, ये तजनी से ताम इसको कहते हैं। आंख लगना दो मुख्तलिफ मायनों में इस्तेमाल होता है, यानी जब से मेरी तुम्हारे साथ नजरें चार हुई हैं तब से मुझे नींद नहीं आती। पहला वाला आंख लगना यानी आंखें चार होना या तुमसे आंखें मिलना या जब से तुमको देखा है, तने का आंख लगी ना है तब से मैं सोया नहीं। उसकी दूसरी लाइन है जिसमें आपको ये समझ में आ जाएगा चाक और चाक, उसमें यह है कि जने का चाक कई दिल तो तने का चाक थी ना है, जब से तुमने दिल चाक किया मेरा, यानी दिल को काट दिया, दिल को चीर लगा दिया, दिल को कट लगा दिया, तने का चाक थी ना ही, मेरा दिल तब से चाक नहीं हुआ, तब से सेहतमंद नहीं हुआ। यानी कितना खूबसूरत ये शेर है जिसमें दोनों लाइनों में दो दो ऐसे अल्फाज या इस्तेलाह, पहले में इस्तेलाह इस्तेमाल हुई है, मुहावरा इस्तेमाल हुआ है कि जने का अख लगी तो सा तने का अख लगी ना है, जब से तुमसे आंख मिली है तब से मेरी आंख नहीं लगी, यानी एक ही इस्तेलाह दो मायनों में इस्तेमाल हुई। दूसरे में जने का चाक कई दिल तो, जब से तुमने कट लगाया मेरे दिल को उस नजर के जरिए, शायर है वो तो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन इसको हम सिर्फ ग्रामेटिकली समझने के लिए मिसाल दे रहे हैं। तने का चाक थी ना है तब से लेकर, इट्स नॉट हेल्दी, हु इज नॉट हेल्दी, विच इज नॉट हेल्दी, हार्ट, माई हार्ट इज नॉट हेल्दी, जब से तुमने उसको चाक किया है अपनी नजरों से। तो ये चाक लफ्ज सीखते हुए ये जरूर सीखें कि चाक इसका मतलब होता है हेल्दी, इसका मतलब होता है चीर लगे लिया कटेल या कटा हुआ, राइट? तो दिस विल बी, दिस स्लाइड ऑल्सो विल बी विथ यू टू अंडरस्टैंड के जो है वो क्या है। एक स्टाइल मैंने आपको ये बता दिया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं चाक है, बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह आई एम हेल्दी, ठीक है। तो एक सेगमेंट जो हम बिल्कुल लास्ट में करते हैं वो काफी दिनों से रहता हुआ आ रहा है, तो इसको हम सबसे पहले कर लेते हैं आज, ताकि उस पर इसको एलिबोरेट कर सकें, आसानी से एलिबोरेट कर सकें। लेकिन उससे पहले मुझे कोई बताएगा कल हमने ओवरऑल क्लास में क्या किया था और क्या क्या किया था, कौन मुझे बताएगा कि मकसूद साहब कहाँ बताएं, तो कल क्लास में अच्छा थे हो। सर प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस उन्हें जहाँ मिसाल ना लिखा हुआ है कड़ा कड़ा प्रीफिक्स एंड सफिक्स क्या से कल कुछ बताएं दो। सर हम जे सर ये माँ मतलब डिस्कनेक्ट थी उस नेट जे करे ये थोड़ो मुझे लाइब रिपीट का जो इन्हें रिपीट जो क्या बीच में थोड़ा डिफरेंस जो समझा डिफरेंस जो अदु समझाया कला अदु जाए। मनो कला का संख्या से कितनी देर तक डिस्कनेक्ट किया हो इतना तो खबर होती है ना, तो कड़ा कड़ा प्रीफिक्स सफिक्स कड़ा फर्क तो बाद सर जी तो स्लाइड, सर स्लाइड्स डिट्यू हैं, सर स्लाइड्स डिट्यू हैं, बाकी थोड़ा डिफरेंसेस बिन मेंटेन ने बुझा बुझा जिंदा तो छाजो बारे में डिफरेंस सर छाजो प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस जो प्रीफिक्स तो एंड ये किए ठा सफिक्स नाइन ना प्रीफिक्स एंड सफिक्स ये में किए ठा फर्क नाइन ठहंदा तो जी भी आने पर यो तो यो उन्हें में फर्क तो ऐसा हफ्तों पहले ही कर चुका हूँ उनको टे मशकू कर चुका हूँ मशक तरह कभी है जने गाल समझ में अच्छी नहीं दिया उन्हों को ता मशक कंदा है उन्हों ता पान मशक कंदा है ता अन्य डिफरेंस सब कुछ होगा डिफरेंस ऐसा हफ्तों पहले ही कर चुका से ता हफ्तों पहले ही वाले स्लाइड्स से हो ता समझ में अच्छी तो प्रीफिक्स किए ठहंदा नहीं जन अलग एक अलग बात है लेकिन डिफरेंस बिनी में छा अग्याड़ी पछाड़ी लफ्ज पाना बताए थे जो लफ्ज अग्याड़ी में थे देखो पछाड़ी में थे। बहरहाल थैंक यू, हु विल टेल मी व्हाट वाज द स्केच ऑफ यस्टरडेज क्लास, कल हमने क्या क्या किया था। आसिफ इकबाल साहब असलाम सर, वालेकुम सलाम सर, केड़वाला माँ ठीक है माँ, ठीक है। ठीक आए। हाँ आप ऐसा लगता है ये जवाब जान छुड़ाने के लिए देते हैं, पहले आप कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब ऐसा जवाब है कि वो उर्दू में भी दिया जा सकता है, फारसी में दिया जा सकता है, अरबी में दिया जा सकता है, प्योर सिंधी में जवाब आए, अल्लाह का अल्लाह शुक्र है। मैं बिल्कुल ठीक है जी। सर क्या किया था कल हमने? हाँ सर, कल जो है हमने कहते हैं क्लास में जो है मुहावरा पढ़ा था हमने, उसके बाद फिर हमने दाढ़ी पिछाड़ी किया था, अग्याड़ी पिछाड़ी, उसके हमने काफी जुमले अल्फाज बनाए थे।
कौन सी थी अगाड़ी, कौन सी थी कल जो है पछाड़ी? सर, जिसमें कोई चीज अल्फाज से पहले लगा होता है नहीं नहीं वो नहीं नहीं अगियाड़ी हो कल गई। कल अगाड़ी पछाड़ी कौन सी थी? मैं डेफिनेशन नहीं पूछ रहा, कल कौन सी अगाड़ी के अल्फाज बनाए थे, कौन सी पछाड़ी के बनाए थे? हम लगाया था हमने हम लगाए थे अगियाड़ी में। हाँ, और पछाड़ी में पिछाड़ी में जो है हमने कहते हैं कार लगाया था, कार के मीनिंग क्या है सर? कार के मायने क्या है? करने करने वाला, करने वाला वाला। काम, कार के मीनिंग है काम, बुनियादी तौर पर कार का मतलब है काम, हाँ और वो जिसके साथ पीछे लगता है यानी वो करने वाला, वो काम करने वाला। मिसाल मौसीकार, ठीक, तो यानी मौसीकी की प्रैक्टिस करने वाला, और मौसीकी का जो है वो कारनामा अंजाम देने वाला। अगर फनकार है तो यानी फन का मुजाहरा करने वाला, तो इस तरह से काश्तकार यानी काश्त करने ठीक वाला। सर, ठीक है सर, थैंक यू। तो कल प्रीफिक्स और सफिक्सेस हमने किए थे, और क्या किया था? कोई एनीबडी एल्स टू टेल मी, और क्या किया था? क्या यही कुछ था या इसके अलावा भी कुछ किया था? प्रीफिक्सेस और सफिक्सेस, जी आशा खान साहब। सर कल कल की क्लास में सबसे पहले हमने अपने रेगुलर सेगमेंट्स किए थे, उसके बाद हमने अपनी असेसमेंट किया और क्लास के जो जो मार्क्स थे वो डिस्कस किए थे, और उसके बाद फिर हमने अग्याड़ी या पिछाड़ी की किया था। क्या थी अग्याड़ी, क्या थी पछाड़ी? फिर हम और कार, हम की मीनिंग क्या है, लफ्जी मायने क्या है हम के? एक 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 जैसी खसूसियात। जैसी खसूसियात या शेयर करने, कोई चीज आप शेयर कर रहे हो एक दूसरे के साथ जो एक जैसी हो, बिल्कुल जो साइमल्टेनियसली दोनों में मौजूद हो या बहुत सारे में मौजूद हो। तो उसमें अंदाजन कितने अल्फाज किए थे, प्रीफिक्स में अंदाजन कितने किए थे, सफिक्स में? एक अंदाज और रफ आइडिया, 2025 2025 दोनों के? हाँ, थोड़े आगे पीछे होंगे, आगे पीछे 30 होंगे, तक लेकिन होंगे। मतलब अंदाजन ऐसे तो नहीं था ना कि एक के हमने 50 किए और दूसरे के 10 किए। नहीं, आप ये नोट करती हैं, या ये कौन कौन नोट करता है कि पहले आप बताएं, आप नोट करती हैं कि आपने कौन कौन से अल्फाज सजेस्ट किए थे, वो नोट करती हैं कि मैंने ये सजेस्ट किए थे, या कोई नोट करता है कि मैंने मैं नहीं इतने? करती फिर वैसे। आप करती हैं, लिखे होते हैं आपके पास? जी चले, थैंक यू जी। तो कल हमने ये सब कुछ किया था, यानी असेसमेंट टेस्ट नंबर 8, उसका रिजल्ट, उसके स्कोर्स, उसके बाद प्रीफिक्सेस और सफिक्सेस पे जिक्र किया था। एक सेगमेंट जो आखिर में होता है और बेचारा रह जाता है टाइम की कमी की वजह से, तो मैंने कहा कि आज उसको अकलियतों को हकूक देने चाहिए, उससे आगाज करते हैं और फिर हम नेक्स्ट सेगमेंट्स की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि रेगुलर सेगमेंट्स तो हमारे होते रहते हैं। लेकिन हम आज जिक्र करते हैं, जिस तरह से हमने मुख्तलिफ रिश्तों का जिक्र किया, जिस तरह से मुख्तलिफ रंगों का जिक्र किया, जिस तरह से मुख्तलिफ हमने बाघ की सैर की, तो उसी तरह से जुग्राफियाई हदूद जो है वो कुछ उनका जिक्र करते हैं। वैसे तो बेतहाशा है, लेकिन हम अहम अहम चीजें करते हैं। रिश्ते बेतहाशा हैं, हम अहम का जिक्र करते हैं कि जो आपके इस्तेमाल में आ सकें। ऐसे तो पार्ट्स ऑफ बॉडी जो है वो, वैसे भी मैंने काफी तफसीलन उनका जिक्र किया, लेकिन जैसे मैंने कहा कि सिर्फ बाजू को ले लें, तो बाजू की उंगली, उंगलियों से लेकर और आपके बाजू की हद यही होती है ना, आपके शोल्डर तक कितनी सारी चीजें हैं, यानी कलाई, और फिर या आपके एल्बो तक जो है वो हर एक चीज का अलग अलग नाम है। आपके चेहरे में आपकी मिसाल गर्दन, आप जो चारों तरफ से उसके अलग अलग नाम, कनपटी अलग है, आपका गाल अलग है, उसके चिन्ह अलग है, फिर मतलब मुख्तलिफ उसके नाम है। तो हमने मेनली कर लिए हैं, ऐसा ना समझे कि हमने डिटेल में हर एक, मिसाल के तौर पर कलाई हमने नहीं किया, मिसाल के तौर पर कनपटी हमने नहीं किया, तो हमने सिर्फ मेन का जिक्र करना है ताकि कवर हो जाए। 3 महीने कोर्स में इतना ही हो सकता है कि मेन चीजों का हमें पता चल सके। तो जो बाइफर्केशंस हैं, ज्योग्राफिकल बाइफर्केशंस, स्टार्टिंग फ्रॉम आर स्ट्रीट, हमारी गली से लेकर कायनात तक, मेन बाइफर्केशंस को सिंधी में क्या कहा जाता है, उसका सिर्फ जायजा लेते हैं। कुछ तो ऐसे अल्फाज हैं जो एज इट इज उर्दू और सिंधी में एज इट इज इस्तेमाल होते हैं, जैसे जिला, जैसे ताल्लुका। तो हम मेनली कुछ का जिक्र कर लेते हैं कि जो ज्योग्राफिकल बाइफर्केशंस हैं, अगर उनका जिक्र आए, अगर आपको ये कहना पड़े कि मैं उसके पड़ोस में रहता हूं, तो आप सिंधी में क्या कहेंगे? आप कहेंगे पड़ोस को क्या कहते हैं? मैं उसकी शहर गया था, मैं उसके गांव गया था, तो आप कहेंगे गांव को क्या कहेंगे? तो
वी शुड नो द मेन ज्योग्राफिकल बाइफर्केशंस, उनके नाम क्या है बाइफर्केशंस के, ज्योग्राफिया तकसीम हदूद के नाम, जाग्राफिया हदन जनाला सिंधिया में, स्टार्टिंग फ्रॉम स्ट्रीट। आप सबको पता है ये लफ्ज आपने सुना हुआ होगा, अगर थोड़ी बहुत आपकी सिंधी जुबान के साथ आपकी जो है एक्सपोजर है आपका, तो अपने लफ्ज सुना होगा घिटी। घिटी इज गली, स्ट्रीट, स्टार्टिंग फ्रॉम योर स्ट्रीट। घर से बाहर निकलते हैं तो दरवाजे के बाहर पहली आपकी पहला इंटरेक्शन आपका होता है गली में, ठीक है। तो ये है गली, इज घिटी। याद रहे ये गाफ और हे अलग अलग नहीं है, ये घेटी नहीं है, ये घे है। घे, घे जेर घे, टे ये जेर टी, घे जेर घे, टे जेर टी। अगर ये लफ्ज हम हाल ही में की हुई मश्क में शामिल करते तो यकीनन दुरुस्त होता, क्योंकि वो ई वाली मश्क थी, तो घिटी उसी में आता है। वैसे जैसे गली है उसको सिंधी में गली भी बोला जाता है, शायरी में भी इस्तेमाल होता है। तो जी गली में शायद अज को लड़े भयो, एक शख्स जिंदगी जो सारू छरे भयो, तो गली यानी गाफ की जगह पर ये आ जाएगा, गहूँ वाला ये, वो भी ठीक है। लेकिन ज्यादा फेमिलियर या ज्यादा इंडिजीनियस लफ्स, ज्यादा प्योर लफ्स, ज्यादा निज लफ्स ही आए, घिटी। घे जेरे घे, टे ये जेरी टी, घिटी इज स्ट्रीट, घिटी, घिटी इज स्ट्रीट, गली। नोट इट डाउन, गली इज घिटी। सेकेंड, आगे बढ़ते हैं, मोहल्ला, महल्ला। उर्दू में उसको महल्ला बोलेंगे, इंग्लिश में एज सच महल्ले को आप नेबर कह सकते हैं, लेकिन मैंने उसको कॉलोनी इसलिए लिखा है कि वहां पर जो महल्ले का हमारा एक कल्चर है, जाहिर है वो वहां पर नहीं है, वेस्ट में नहीं है, तो हम उसको कॉलोनी बोलेंगे। वैसे तो नेबर, नेबर का मतलब होता है पड़ोस, ठीक है, पाड़ो और पड़ोस इज सेम थिंग, लेकिन पड़ोस से मुराद होती है बराबर वाले घर। लेकिन मैं उस ज्योग्राफिकल बाइफर्केशन की बात कर रहा हूँ जिसको महल्ला कहते हैं, यानी एक या दो या तीन स्ट्रीट्स पर मुश्तमिल एक ऐसा इलाका कि जो आपकी विसिनिटी कहलाए, जेको तव्हांजो पसगिरदाई चबर आहे, उनखे चइबो आहे पाड़ो। पाड़ो, महल्ला इज पाड़ो, पड़ोस इज पाड़ो, ये मेरे पड़ोस में रहता है, ये मुझे पाड़े में रहंदो आहे। इस महल्ले का नाम क्या है, इस हिन पाड़े जो नालो छा आहे। तो पाड़ो इज यूज फॉर पड़ोस, पाड़ो इज यूज फॉर महल्ला टू। पाड़ो, पहले दबर पाड़े वाड़ो, पाड़ो, पहले दबर पाड़े वाड़ो, पाड़ो, पाड़ो इज महल्ला, कॉलोनी, पाड़ो। स्ट्रीट से हम महल्ले पर आए, अब थोड़ा सा दो चार महल्ले मिल गए तो गांव बन गया। इफ यू लिव इन यू नो सच सेटअप, तीन होते हैं वैसे जो लिविंग सेटअप्स होते हैं, वो तीन होते हैं, गांव, टाउनशिप एंड सिटी। सिटी इज मेट्रोपॉलिटन सिटी। जैसे अगर हम सिंध की मिसाल लें तो स्टार्टिंग फ्रॉम कराची सबसे बड़ा शहर, हैदराबाद दूसरा बड़ा शहर, सखर तीसरा बड़ा शहर, लाड़काना चौथा बड़ा शहर, मीरपुर खास पांचवा बड़ा शहर, नवाबशाह छठा बड़ा शहर। तो ये मेट्रोज हैं सिंध के, ये मेट्रोज हैं, ये डिक्लेयर्ड मेट्रोज हैं। वैसे तो खैर अब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स तमाम जितने भी हैं वो मेट्रोज ही हैं, लेकिन मेनली हम तो आप पाँच चार पाँच बड़े शहर हैं, ये मेट्रोज हैं, सिटीज हैं ये। इवन दादू आप काउंट कर सकते हैं उसमें, और शिकारपुर काउंट कर सकते हैं, शिकारपुर, शिकारपुर काउंट कर सकते हैं, खैरपुर काउंट कर सकते हैं, दीज आर मेट्रोज, ठीक है। उससे छोटा फिर कस्बा होता है, टाउनशिप उसको कहते हैं, उससे भी छोटा गांव होता है। कई गांव ऐसे हैं जो चंद घरों पर मुश्तमिल है, पूरा मोहल्ला भी नहीं है, समझे। एक मोहल्ला जो है वो गांव ऐसे आबाद होता है कि चारों तरफ जमीनें हैं, अब मुझे टेक केयर करना है अपनी जमीनों का, तो वहां पर घर बना लिए मैंने, तो ये गांव बन गया, नाम मैंने अपना दे दिया, जो भी रहता है वहां पर वली मोहम्मद लगा नाम दे दिया अपना कि ये मेरे नाम से, या अपने अब्बा के नाम से आबाद कर लिया। तो जरूरी नहीं कि तीन चार पांच छह मोहल्लों पर मुश्तमिल गांव, काफी बड़े गांव भी होते हैं, लेकिन तीन चार घरों पर मुश्तमिल भी गांव हैं, और फिर वो डिमांड भी की जाती है कि यहाँ पर बिजली भी चाहिए, गैस भी चाहिए, फिर वो अख्तियारी जो साहिबान अख्तियार होते हैं वो कहते हैं भाई गांव के डेफिनेशन पर पूरा तो उतरे, कम से कम 300 400 500 घर तो हों उसमें, तो ये सिलसिला होता है। बहरहाल उसको कहते हैं, गांव को कहते हैं गोठ, गोठ का लफ्ज आपने सुना होगा, गांव गोठ वैसे भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, तो गोठ, गोठ ये गांव, गाय वाला, ये बागो ठेपिष्ठ गोठ इस गांव, विलेज गोठ,
ठीक है, गोठ इज गांव, ये पहला स्टेप है आपकी रेजिडेंशियल स्कीम्स का पहला, यानी जब हम बस्ती की बात करते हैं तो गांव छोटे लेवल का पहली, यू समझे कि टाउन प्लानिंग की बात करते हैं। दूसरी आ जाती है बस्ती या कस्बा। अब ये देखें तस्वीर में आपको दिखाई दे रहा है, एक वाटर सप्लाई प्लांट है और कुछ 8-10 महल्ले हैं, यूँ समझे कि कुछ 1,000 की आबादी होगी इस कस्बे में। और फिर दूर दूर तक आपको जो है वो रोड रास्ते और फिर पहाड़ियां नजर आ रही हैं। तो ये एक बस्ती है जिसमें रोड भी है, सारे के रोड आ रही होगी बराबर वाले मेट्रो से, बराबर वाले बड़े शहर से। तो जिसको हम बस्ती या कस्बा कहते हैं, टाउन, उसको सिंधी में कहते हैं बसंदी। बस्ती लफ्ज का मतलब है बसने वाली जगह, जहां पर लोग बसते हों, उसी को सिंधी में बसंदी कहते हैं। वसण, वसण मीन्स, वैसे तो बारिश के बरसने को भी वसण कहते हैं, लेकिन वसण मीन्स आबाद होना, वसण आबाद होने को भी कहा जाता है। वसण यानी जहां पर लोग बसते हैं। वसंदी, वाजबर सीन नून गुना जबर सन दाल ये जेर दी वसंदी इज बस्ती या कस्बा टाउनशिप या टाउन इज वसंदी। राइट, कहीं पर भी कोई क्वेश्चन हो तो यू कैन रेज योर हैंड। तो हम आ गए स्ट्रीट से महल्ला, महल्ले से गांव तक, गांव से वो बस्ती तक, बसंती तक आ गए। मोहम्मद जलील साहब, यू हैव अ क्वेश्चन? जी सर, एक सर जैसे ये बस्ती या कस्बा है तो एक ही होता है कि गांव के साथ ही कोई 8-10 गांव, सॉरी 8-10 घर बने होते हैं, उसको हम वैसे कहते हैं ढोक पंजाबी में, ढोक भी ढोक गांव या ही क्या, है, तो उस ढोक भी गांव ढोक ही भी गांव है। ही कहलाएगा। ठीक हाँ, ढोक भी गांव ही है। ये गांव के है मुख्तलिफ वो है, जैसे नाम आप देखें ना, कुछ शहरों के साथ पूर लगा हुआ है, कुछ शहरों के साथ आबाद लगा हुआ है, कुछ शहरों के साथ टंडो लगा हुआ है। इन सब की मीनिंग जो है बस्ती है, टंडो की मीनिंग बस्ती है, आबाद का मतलब है आबाद है, बस्ती है, तो ओवरऑल उसकी मीनिंग वही होती है। तो ढोक का मतलब भी जो है वो गाँव ही होता है। तो मतलब दो, उस गाँव के करीब जो 2-4 घर बने हुए हैं वो अलग से गाँव है। तो दीज ऑल आर यू नो रूरल रूरल सेटअप्स, तो उसको भी गांव ही बोलेंगे। ढोक भी गांव ही होता है, चक भी गांव होता है, ढोक भी गांव होता है, ये तमाम उसके पंजाबी में नाम। तो गांव, गांव के बाद बस्ती यानी बसंती, उसके बाद आ गए शहर। शहर से मुराद जो है वो सिटी है, मेट्रो है। मेट्रो का एक डेफिनेशन है कि उसमें कौन कौन सी चीजें मौजूद हो, कौन कौन सी सहूलियात मौजूद हो, उसमें फायर ब्रिगेड मौजूद हो, उसमें ग्रिड स्टेशन मौजूद हो, उसमें वाटर सप्लाई का ह्यूज सेटअप मौजूद हो। ये उसकी डेफिनेशंस हैं कि मेट्रो के लिए क्या क्या जरूरी है। तो वो चीजें अगर कंप्लीट होती हैं, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हो पूरी, उसका सेटअप हो पूरा, तो उसको शहर बोला जाता है, मेट्रो उसी को बोला जाता है। ठीक है, ये तमाम चीजें जब उसमें होती है, जैसे कस्बे की डेफिनेशन है कि एक डाकखाना हो, एक बैंक हो, कम अज कम एक बैंक हो, कम अज कम एक डाकखाना हो, तो वहां पर यह है कि मेट्रो का मतलब ये होता है कि वहां पर एम्बेसीज हों, वहां पर सफारत खाने हों, वहां पर बैंकों के हेड ऑफिस हों, वहां पर जोनल या रीजनल ऑफिस हों, अगर हेड ऑफिस नहीं है तो जोनल या रीजनल ऑफिस हों, वहां पर एक मेनली है कि रेलवे स्टेशन हो, वहां पर एयरपोर्ट हो। तो ये शहर की डेफिनेशन है, शहर इज सिटी। शहर, ठीक है, आखिरी हर्फ पर पेश आएगा, शीन जबरा शहर जबरा है रे पेशर, शहर इज सिटी दैट डिनोट्स टू अ मेट्रो, अ मेट्रोपोलिटन सिटी। ठीक है, वैसे तो हमारे आमतौर पर तो कोई बाजार भी जाता है, यार मैं शहर तक जा रहा हूँ, फिर काम तो नहीं है, हम कहते हैं ना शहर, शहर शहर का मतलब है बाजार वो कहा जाता है, लेकिन शहर लफ्ज प्रोनाउंस करने से यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट वी आर टॉकिंग अबाउट मेट्रो, मेट्रोपोलिटन सिटी विथ ऑल दोज फैसिलिटीज विच आर बींग काउंटेड, विच आर द पैरामीटर्स ऑफ अ सिटी। तो ये हो गया शहर, ठीक है, शहर यानी सिटी। ओके, मूविंग फॉरवर्ड, ताल्लुको, ताल्लुको, ताल्लुका, सब डिविजन जिसको कहा जाता है, ताल्लुका, तहसील, इसको मैं तहसील कर देता हूँ क्योंकि वो ज्यादा एक्यूरेट लफ्ज है, वो इसका तहसील है। ठीक है, ताल्लुका को तहसील, या इसके साथ मैं ऑब्लिक में कर देता हूँ, तहसील। ठीक है, ताल्लुका बोला जाता है तहसील को। अब ताल्लुका जो है वो 2-4 कस्बों पर मुश्तमिल होता है, या फिर एक सिटी पर मुश्तमिल होता है, जैसे कराची है। अब कराची में तो जिले ही 6 हैं, कराची के अंदर डिस्ट्रिक्ट ही 6 हैं, तो
जाहिर है हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो तालुका होता है। मैं सिर्फ मिसाल के तौर पर आपको बताऊं, दो चार कस्बे मिलकर, जैसे हम कहते हैं दो चार हरूफ मिलकर एक लफ्ज बनाते हैं, दो चार अल्फाज मिलकर एक जुमला बनाते हैं, दो चार जुमले बनाकर एक पैराग्राफ बनाते हैं, दो चार पैराग्राफ्स मिलकर एक मजमून बनाते हैं। तो इसी तरह से दो चार कस्बे मिलकर एक तालुका बनाते हैं, दो चार तालुके मिलकर एक जिला बनाते हैं, दो चार जिले मिलकर एक डिवीजन बनाते हैं, और दो चार डिवीजन्स बनकर मिलकर सूबा बनाते हैं, स्टेट बनाते हैं। ठीक है, तो यह है तहसील या ताल्लुका सब डिवीजन, दैट इज कॉल्ड ताल्लुको। ये मिसाल के तौर पर मैंने कंबर ताल्लुका, पहले लाड़का ना कैसे हुआ करता था, कंबर शहजादकोट जिले में जो है वो कंबर ताल्लुका है, उसका मैंने नक्शा दिया है। ताल्लुको तेज बरत एन जबर लाम पेश लो ताल्लुको काफ वा को ताल्लुको, ताल्लुको इज सब डिवीजन, ताल्लुको राइट, ताल्लुको इज सब डिवीजन, यानी ताल्लुका सब डिवीजन को कहा जाता है। दो चार कस्बों पर मुश्तमिल सब डिवीजन कहलाता है। जलील साहब, ये क्वेश्चन सर मेरे जहन में यार था, क्या ये ताल्लक लफ्ज से निकला है? वो निकला होगा, बट डायरेक्टली आई डोंट नो, आई डोंट फील लाइक ये ताल्लुक से निकला हो मे बी, लेकिन मैं नहीं समझता कि, वैसे ये अलग से एक लफ्ज है, और ये अंग्रेज सरकार से लेकर ब्रिटिश रूट से लेकर जो है उसमें कागजात में सब डिवीजन से ज्यादा प्रेफर किया गया, इसको ताल्लुका लिखा गया फॉर होल यू नो सब इंडियन सब कॉन्टिनेंट, तो उन्होंने ताल्लुका ही लिखना पसंद किया सब डिवीजन। तो उसकी वजाहत कहीं कहीं पर ब्रैकेट में सब डिवीजन है, हो सकता है ताल्लुक से निकला हो, लेकिन आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट, मुझे लग नहीं रहा। जितने लिंग्विस्टिक्स की मुझे सर जानकारी है मुझे लग नहीं रहा, लेकिन आई कैन कंफर्म यू फॉर यू, हो सकता है उससे निकला हो, लेकिन आई कैन कंफर्म दैट। थैंक यू, लेकिन जो इंग्लिश पढ़ के लगता है कि ये तलक से ज्यादा ला तलक वाली बात है, क्योंकि वो हाँ सब पार्ट हाँ ला ताल्लुक वाली बात सही, थैंक यू। जिला सर उर्दू में बोलते हैं, जिला उर्दू में बोलते हैं, जिला सिंधी में बोलते हैं जिलो, जिला जब हम उर्दू में कॉलम लिखकर भेजते हैं, तो ये जो मैं लिख रहा हूँ, ये जो हे लगा रहा हूँ, वो इसको भी काट देते हैं। आप पढ़ते होंगे जंग में, नवाए वक्त में, दीगर अखबार में, तो जिला शर्की, जिला गर्बी, कराची के जिलों के बारे में जब लिखते हैं, तो वो एन की ये हे भी काट देते हैं। लेकिन मैं इस बात पर एज ए स्टूडेंट ऑफ लिंग्विस्टिक्स मैं कहता हूँ कि जिला, और अगर बात हो, उर्दू की बात कर रहा हूँ मैं, सिंधी की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर बात हो कि फलां जिले में ये बात हुई, तो वो खबरों में ऐसे लिखा जाता है फलां जिला में ये बात हुई, वो गलत है। जिल ए अगर हम लिखेंगे, अगर हम जिक्र करेंगे, नैवी सूरत उसकी ये होगी कि फर्ज करके लाड़काना जिले में ये बात हुई, तो यहाँ पर छोटी ये आ जाएगी। ठीक है, उर्दू में ऐसे लिखेंगे जिला। गो के अखबार में इसको जिल अ लिखा जाता है, जो कि एज ए स्टूडेंट ऑफ लिंग्विस्टिक्स मैं समझता हूँ कि वो गलत है, उसके साथ नाइंसाफी है। अखबारात की जुबान, तो आपको पता है कि अखबारात में आजकल के अखबारात में जुबान का बिगाड़ बहुत हो रहा है, पिछले दिनों हमने इस पर वर्कशॉप भी करवाया था। बारह जिलों सिंधी में उसको कहते हैं ज़ाद ज़ेर ज़िल, बल्कि ज़ाद लाम ज़ेर ज़िल, ऐन वा ओ ज़िलो, ज़िलो इज डिस्ट्रिक्ट, जिला डिस्ट्रिक्ट, दो चार ताल्लुके मिलकर सब डिविजन्स मिलकर एक जिला बनाते हैं, सो दिस इज डिस्ट्रिक्ट जिलो, फिर दो चार डिस्ट्रिक्ट मिलकर एक डिवीजन बनाते हैं, जैसे कराची शहर बता तो खुद एक डिवीजन है, उसके अंदर जिले हैं मुख्तलिफ, ईस्ट वेस्ट सेंट्रल करंगी, अब तो अच्छा मलीर, अब तो केमाड़ी भी उसका जिला है, तो छह जिलों पर मुश्तमिल जो है ये कराची डिवीजन का नक्शा है। डिवीजन डिवीजन सिंधी में डिवीजन ही कहेंगे, लेकिन सिंधी में ये नहीं है, जब ये नहीं है तो हम जे इस्तेमाल करते हैं उसकी जगह पर। वैसे इंग्लिश में भी इसको लिखा तो डिवीजन जाता है, लेकिन पढ़ा डिवीजन जाता है, डिवीजन सब डिवीजन टेलीविजन, एस जो है वो वही ये वाली उसमें इस्तेमाल होता है, इसीलिए मैंने इसका रोमन प्रोनाउंसिएशन ऐसे लिखा है डिवीजन, क्योंकि सिंधी में डिवीजन बोला जाता है, डाल पर जबर आती है, डाल जबर ड वाव ये जेर बी जे जबर ज नून जेर डिवीजन, यानी ये लफ्ज इंग्लिश का है, लेकिन उसको सिंधी टाइज करके अगर आप बोलेंगे, जैसे स्टेशन कोटेशन बोला जाता है,
जिस तरह से डॉक्टर को डाक्टर बोला जाता है, मास्टर को मास्टर बोला जाता है, लॉरी को लारी बोला जाता है, बैंगलो को बंगलो बोला जाता है, तो उसको सिंडिटाइज करके इस्तेमाल ये होता है। अगर सिंधी में बोलेंगे तो बोलेंगे डिवीजन, लेकिन ऑफकोर्स जब आप मीडिया पर बात करेंगे तो डिवीजन, लाड़का ना डिवीजन, लाड़का ने डिवीजन में, सखर डिवीजन में, तो लफ्ज सिंधी में ऐसे लिखा जाएगा। मैं जब इमलम लिखूंगा तो ऐसे लिखूंगा, दाल जबर वाव ये जेर बी जे जबर जर नून जेर ने डिवीजन, ठीक है, डिवीजन डिवीजन। उसके बाद आते हैं सूबा। ये याद रहे, एक चीज याद रखिएगा, मोस्टली दुनिया के 80% ममालिक में सूबे को स्टेट बोला जाता है, ये याद रखिएगा। देर आर 50 स्टेट्स ऑफ अमेरिका, देर आर 50 स्टेट्स ऑफ अमेरिका, स्टेट मतलब सूबा। ये और बात है कि वहां पर सूबे इतने खुद मुख्तार हैं कि हर सूबे का परचम अलग है, झंडा अलग है उसका, हर सूबे का, मोस्टली सूबों के पास अपने एंथम्स हैं, अपने तराने हैं, मोस्टली सूबों के पास अपने खुद मुख्तार मेयर्स हैं, खुद मुख्तार। आपको याद होगा, मैं आपको याद दिला दूं, कोविड में जब उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत थी, उसने जब न्यूयॉर्क में लॉकडाउन लगाना चाहा था तो न्यूयॉर्क के मेयर ने मना कर दिया था, यानी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ऑर्डर जारी किया कि वहां पर जो है वो लॉकडाउन लगेगा, लेकिन वहां के मेयर ने मना कर दिया और नहीं लगा लॉकडाउन, यानी उन दिनों नहीं लगा, फिर बाद में जब सीवियर हो गया तो फिर लगा। कह रहे मकसद ये कि इतने बाख्तियार वहां पर स्टेट्स हैं, इसीलिए उसको सूबा नहीं कहा जाता, स्टेट कहा जाता है। ये याद रहे कि दुनिया के 80% ममालिक में सूबे को स्टेट बोला जाता है। ये इसलिए बोल रहा हूं कि आप में से जो यंगस्टर्स हैं, जब स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे, आप जब अपना एड्रेस लिखेंगे तो एड्रेस के बाद वो लिखेगा कंट्री, पूछेगा कंट्री, आप लिखेंगे पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद एक और कॉलम आएगा जिसमें लिखा होगा स्टेट, स्टेट में आपने सिंध लिखना है या पंजाब से है तो पंजाब लिखना है, स्टेट पर कंफ्यूज नहीं हो जाएगा कि पाकिस्तान में कितनी स्टेट्स। अगर अमेरिका में आपसे कोई पूछे हाउ मेनी स्टेट्स आर देयर इन पाकिस्तान, तो आप कंफ्यूज ना हो, आप कहें देयर आर 4 स्टेट्स, स्टेट से उनकी मुराद सूबा होता है, हम प्रोविंस कहते हैं, हम जैसे ममालिक प्रोविंस उसको कहते हैं। अगर आप भी कोट करेंगे अमेरिका में या इंग्लैंड में जाकर, आप कहेंगे कि आई एम फ्रॉम सिंध स्टेट ऑफ पाकिस्तान, तो स्टेट का मतलब, स्टेट रेफर्स टू सूबा। हमारे यहाँ स्टेट रियासत को कहा जाता है, यानी रियासत बहैसियत एक ममलिकत को कहा जाता है, वैसे तो रियासत ही है, सूबे का मतलब रियासत ही है, लेकिन रियासत वहां पर एक अलग एंटिटी होती है, यानी वहां का सूबा रियासत कहलाता है। अगर मैं पाकिस्तान की जुबान में बयान करूं, पाकिस्तान की जुबान में बयान करूं तो वॉशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क, हवाई, फ्लोरिडा, या अमेरिका की बात कर रहा हूं मैं, ये तमाम, या ये टेक्सास, ये तमाम सूबे हैं वहां के, 50 सूबे हैं अमेरिका के, लेकिन वो स्टेट्स कहलाती हैं। तो अमेरिका की जुबान में सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और केपी, वो स्टेट्स हैं पाकिस्तान की, और अमेरिका की जुबान में पाकिस्तान की स्टेट्स हैं, और पाकिस्तान की जुबान में वो 50 सूबे हैं। तो यूं ये जहन में रहे कि आपको दुनिया के 80% ममालिक में सूबे को स्टेट बोला जाता है, तो हम उसको सूबा पढ़ रहे हैं, सूबा इज प्रोविंस, सूबो सिंधी में उसको सूबो बोलते हैं, सूबो, सीन वा पेश सू बे वाबो सूबो, सीन वा पेश सू बे वाबो सूबो इज सूबा, प्रोविंस सूबो इस प्रोविंस, वेस्ट की जुबान में स्टेट बोला जाता है। बका सर, यू हैव अ क्वेश्चन? सर अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम जी सर, सर, की हाँ ठीक है सर। ठीक है यो ना? टेरिटरी भी होती है एकड़ी टेरिटरी जी मतलब इंडिया में सेंट्रल टेरिटरी जो मतलब वो आई सुबह में लाइक इंडिया या टू पो तां कराची जी कड़े इलाके में रहंदा है? सर जी है ना सो टेरिटरी तो होती है पर जी इंडिया में कुछ स्टेट्स हैं वो मार्स तो सेंट्रल है क्या, जी 24 जी बजे मार्स तो क्या, ता केड़े इलाके में रहो था कराची जे? हाँ, असागर गुलशन इकबाल में दारो गुलशन इकबाल भी टेरिटरी या कोरंगी भी टेरिटरी या औरंगी भी टेरिटरी या टेरिटरी माना इलाको, टेरिटरी माना इलाको, सर एरिया। सब डिवीजन है सर सर को न पोताल को बाय सर मतलब न समझम्मा तानिका कताल को है मतलब? सर जी है गुलशन इकबाल तालकोबा है ना सर टेरिटरी भी यो सागे से तालकोबा सागो थी नो ना टेरिटरी लफ्ज जी माना इलाको आ, टेरिटरी ज्योग्राफिकल बाइफरकेशन ना है,
इलाइक़ो तव्हां ॿिनि घरनि खे बि चई सघो था, इलाइक़ो तव्हां ॿिनि मुल्कनि खे बि चई सघो था। मिसाल तौर ते मां जेकॾहिं इंटरनेशनली ॻाल्हायां, मां चवां त आई लिव इन वल्नरेबल टेरिटरी वेयर पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान एंड इंडिया एग्ज़िस्ट्स, वी हैव थ्रेट्स फ्रॉम आवर वेस्टर्न बॉर्डर, थ्रेट्स फ्रॉम आवर ईस्टर्न बॉर्डर, त उते जॾहिं मां टेरिटरी थो यूज़ कयां, वहां पर जब मैं टेरिटरी लफ़्ज़ इस्तेमालु कर रहा हूं किसी इंटरनेशनल फोरम पर, तो टेरिटरी से मेरी मुराद है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान और भारत, मतलब मैं इंटरनेशनली बात कर रहा हूँ, अपनी टेरिटरी की, अपने रीजन की बात कर रहा हूँ। जी, रीजन लफ्ज है ना, रीजन लफ्ज बिन घरन पे भी जी सके, तो दो घरों पर भी मुश्तमल हो सकता है, दो कॉलोनीज पर भी मुश्तमल हो सकता है, दो शहरों पर भी मुश्तमल हो सकता है और दो ममालिक पर भी मुश्तमल हो सकता है। डोंट कन्फ्यूज इट विथ ज्योग्राफिकल बाइफरकेशन। मिसाल के तौर पर मैं अगर कहूँ सेक्टर, टेरिटरी, एरिया, ये तमाम लफ्ज आप अपनी सहूलत से उसकी हदबंदी करते हैं। मिसाल के तौर पर मैं ये कहूं कि कराची हैदराबाद की टेरिटरी में बारिश हो रही है लेकिन लाड़काना सखर की टेरिटरी में नहीं हो रही, या लाड़काना सखर सेक्टर में नहीं हो रही, या लाड़काना सखर के एरिया में नहीं हो रही, ये मैंने अपनी सहूलत से एक टेरिटरी मुकर्रर कर दी। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि गुलशन इकबाल टेरिटरी में धूप है और तारिक रोड टेरिटरी में या पीसीएचएस टेरिटरी में इस वक्त जो है वो बारिश हो रही है, तो वो अपनी सहूलत की मुताबिकत से मैं दो घरों पर भी टेरिटरी को डिफाइन कर सकता हूँ, दो मोहल्लों पर भी, दो शहरों पर भी, दो मुल्कों पर भी और आधी दुनिया पर। मिसाल के तौर पर मैं ईस्ट और वेस्ट का जिक्र करता हूँ, कहते हैं ईस्ट और वेस्ट। वेस्ट का मतलब है कि हम वी आर टॉकिंग अबाउट यूरोप एंड अमेरिका, और ईस्ट का मतलब है हम पूरी एशिया का जिक्र कर रहे हैं और किसी हद तक अफ्रीका का जिक्र कर रहे हैं। तो ये हमने टेरिटरी डिफाइन कर ली, टेरिटरी, एरिया, रीजन, सेक्टर, ये ऐसे अल्फाज हैं जो फ्लेक्सिबल हैं, आप अपनी मर्जी से उनको डिफाइन कर सकते हैं जहां जहां पर जरूरत पड़े। आई होप आई एम क्लियर। यस सर, यस थैंक यू, सर, थैंक यू। सो दिस इज टेरिटरी, एरिया, रीजन, सेक्टर आर नॉट ज्योग्राफिकल बाइफर्केशन, वो ज्योग्राफिकल बाइफर्केशन नहीं है, आप अपनी मर्जी से उसकी उसकी हद को बढ़ा या घटा सकते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर मैं अगर इस स्लाइड पर कहूं कि भाई ये जो है एरिया, आप इस एरिया को नहीं देखें, आप इस एरिया को देखें, आप इस टेरिटरी को नहीं देखें, आप इस टेरिटरी को देखें, या मैं कहूं आप इस एरिया को देखें सिर्फ, ऊपर जो लिखा है उसको भी ना देखें, इसको भी ना देखें, मैंने अपनी सहूलत से एरिया या टेरिटरी या रीजन मुकर्रर कर दिया। इंटरनेशनली अगर मैं बात करूंगा तो ये कहूंगा, फर्ज करें कि भाई वी आर फेसिंग लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इन आर रीजन इंटरनेशनली स्पीकिंग, जैसे मैंने मिसाल दी कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तो तब मैंने रीजन कर लिया चार पांच मुल्कों पर मुश्तमल। लेकिन अगर मैं पड़ोस वाले से बात कर रहा हूँ, मैं गुलशन इकबाल में अगर रहता हूँ ब्लॉक थ्री में, ब्लॉक टू वाले से बात कर रहा हूँ, तो मैं कहूँगा यार थ्री और फाइव वाले रीजन में या टेरिटरी में पानी आ रहा है सुबह, आपके यहाँ आ रहा है? यार ये हमारी टेरिटरी जो है ये दो गलियों वाली, यहाँ पर तो सुबह 5 बजे गैस आ जाती है, आपके यहाँ 8 बजे तक नहीं आती, क्यों यार? तो टेरिटरी, रीजन, इसकी हम हदबंदियां अपनी सहूलत से करते हैं, जैसे एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड करते हैं। सेशन विल बी डिस्कनेक्टेड, यू कंटिन्यू विद द विद कनेक्टिंग इट अगेन। सो सूबे के बाद तो हम जिक्र कर रहे थे सूबे का, और सूबे के बाद हम जिक्र करते हैं, ये याद रहे, दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ कि 80% दुनिया में सूबे को स्टेट बोला जाता है। ये आपको काम आएगा, आप जब वीजा के लिए अप्लाई करेंगे कहीं भी, अमेरिका के वीजा के लिए, यूरोप के वीजा के लिए, शेंगेन के लिए अप्लाई करेंगे, तो उसमें भी जो ऑनलाइन फॉर्म आता है तो उसमें कंट्री जब आप लिखेंगे तो उसमें बॉक्स आता है, तो उसमें पी जब आप क्लिक करेंगे पहले तो पैलेस्टाइन आता है, पाकिस्तान जब क्लिक करेंगे तो उसके नीचे जो स्टेट वाला पोर्शन है उसमें ऑटोमेटिकली पाकिस्तान की चार स्टेट्स आ जाएंगी, तो उनमें से आप सिलेक्ट करेंगे अपना रीजन। इफ यू लिव इन पंजाब आप पंजाब लिखेंगे, इफ यू लिव इन सिंध तो सिंध लिखेंगे, तो वहां की जुबान में सूबे को स्टेट बोला जाता है। आप कंफ्यूज मत हो जाएगा कि स्टेट किसको कहते हैं, आप स्टेट में पाकिस्तान लिखने लगे तो स्टेट इज सूबा वहां की जुबान में, और हमारी जुबान में स्टेट जो है वो हमारी जुबान में स्टेट को सूबा बोला जाता है, और वेस्ट की जुबान में सूबे को स्टेट बोला जाता है। ये ज़हन में रहे। टेरिटरी का जिक्र हुआ, गिलगित बल्तिस्तान जीबी इज अ टेरिटरी, इट इज नॉट डिफाइंड एज सूबा। ठीक है, वहां का गवर्नर और वजीर अल जरूर होता है लेकिन उसके लवाजमात पूरे नहीं हो रहे। दिस इज अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी लाइक कश्मीर, इट इज अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, सो वी कैन नॉट मेक इट प्रोविंस। हम उसको प्रोविंस समझने तो लगते हैं, ये मुंबोला प्रोविंस है हमारा, यूं समझ सकते हैं हमारा मुंबोला प्रोविंस है, जीबी इज नॉट अ प्रोविंस। क्योंकि मैंने चंद असातिज़ा को ये मिसलीड करते हुए शागिर्दों को देखा, गिलगित बल्तिस्तान इज नॉट आर प्रोविंस, कश्मीर इज नॉट आर प्रोविंस, दीज आर टेरिटरीज,
हम इनको मतलब और कोई लफ्ज नाम ले तो हम कह सकते हैं कि ये इलाके हैं ना, हैं हमारे उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में, लेकिन दे डोंट हैव देयर ओन बजट्स, दे डोंट, वहाँ इलेक्शंस तो होते हैं लेकिन इलेक्शंस में भी जमातें हमारी होती हैं, तो वो ना मुल्क हैं ना हमारे सूबे हैं, ना अपनाता है ना छोड़ता है वाली बात है, कि छोड़ भी नहीं रहा अपना भी नहीं रहा, वो वाली बात है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिवली कुछ ऐसे मसाइल हैं। तो जीबी कैन बी कंसीडर्ड अ टेरिटरी, जब हम जाते हैं एक्सपोज में जाते हैं जहां पर रिप्रेजेंटेशन होती है पाकिस्तान, ये बरसबील जिक्र बता रहा हूँ तो आपको काम आएंगी बातें। मिसाल के तौर पर लोक वर्षा का मेला होता है हर साल नवंबर में, होता है हर साल लोक वर्षा का मेला, तो वहां पर पवेलियंस लगते हैं चारों सूबों के, चारों सूबों के साथ जीबी का भी लगता है, आजाद कश्मीर का भी लगता है, तो ये छह पवेलियंस बन जाते हैं। या अभी 23 मार्च की परेड आएगी तो उसमें जो फ्लोट्स गुजरते हैं तो फ्लोट्स में चारों सूबों के आएंगे, आजाद कश्मीर का भी आता है जीबी का भी आता है, हम तो उनको ऑन कर रहे हैं लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिवली ये हमारे अख्तियार में नहीं है कि हम उनको अपने सूबे बनाएं, क्योंकि इंटरनेशनल रूल्स भी होते हैं ना टेरिटरीज के, तो ये हमारी टेरिटरीज कहला सकती हैं, इलाके कहला सकते हैं, रीजन्स कहला सकते हैं, दीज आर नॉट आर प्रोविंसेस, प्रोविंसेस आर फोर, सिंध पंजाब बलूचिस्तान केपी, ठीक है, वो ये हमारी स्टेट्स हैं, ये हमारे सूबे हैं, ये जहन में रहे। इंटरनेशनली जब कभी आप अप्लाई करेंगे, अगर आपने अप्लाई किया होगा तो यू बेटर नो, अगर नहीं किया तो बता दूं कि स्टेट का लफ्ज जब भी आए तो यू विल ऑलवेज रेफर सिंध, बिकॉज सिंध इज योर स्टेट इन इंटरनेशनल टर्मिनोलॉजी, राइट? तो दिस इज सूबो, सूबो इज प्रोविंस। इवन इंडिया में भी, भारत में भी 56 स्टेट्स हैं, स्टेट्स ही कहा जाता है, ऐसे नहीं कहा जाता कि वहां का पंजाब जो है सूबा है, ऐसे नहीं कहा जाता कि महाराष्ट्र सूबा है, ऐसे नहीं कहा जाता कि हिमाचल प्रदेश या केरला वहां का सूबा है, स्टेट कहते हैं क्योंकि इंटरनेशनल लैंग्वेज में उसको ये बोला जाता है। ये अमेरिका का नक्शा है जिसमें ये 50 इसकी रियासतें हैं मुख्तलिफ, ठीक है, अलास्का और हवाई जो हैं ये बेट हैं, जजीरे हैं, ये समंदर के दरमियान है, हवाई आइलैंड्स जो हैं 7 हैं, 7 हवाई आइलैंड्स, देयर आर 7 हवाई आइलैंड्स, एंड व्हाट अ ब्यूटीफुल प्लेस दैट इज, बहरहाल। तो ये अब हम उसी रियासत का जिक्र कर रहे हैं कि सूबे को रियासत भी कहा जाता है, तो यू मस्ट नो कि रियासत जब हम कहते हैं तो बुनियादी तौर पर वी आर रेफरिंग टू सूबा, नॉट ममलिकत, रियासत मीन सूबा। ये 50 रियासतें हैं अमेरिका की, आप देख सकते हैं मोन्टाना है, टेक्सास है, कैलिफोर्निया है, अलास्का है, हवाई है, फ्लोरिडा है, मुख्तलिफ उसमें जो है वो रियासतें हैं, ठीक है, तो ये 50 रियासतों का मजमुआ है अमेरिका। तो जिस तरह सूबो आपने पढ़ा उसी तरह से जब आप स्टेट को रेफर करेंगे, जब आप सूबे यानी वेस्टर्न सूबे को रेफर करेंगे, इवन ईस्ट में भी इंडिया जैसे ममालिक के सूबों को रेफर करेंगे तो आप रियासत बोलेंगे, रियासत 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 सूबा स्टेट, ठीक है, स्टेट सूबा। एक रेलवे स्टेशन है पाकिस्तान में खैरपुर के करीब, उसका नाम है रानीपुर रियासत, रानीपुर रियासत, क्योंकि खैरपुर रियासत हुआ करती थी, बहुत सारी रियासतें पाकिस्तान की आजादी के बाद उसमें गाये बगाये शामिल हुई हैं, खैरपुर भी बाद में शामिल हुआ, इसी तरह से कल्लात जो बलूचिस्तान में था बाद में शामिल हुआ, इसी तरह से गिलगित बल्तिस्तान भी एक स्टेट था, प्रिंसली स्टेट्स थी, जैसे मौजूदा दौर के भारत में अहमदाबाद स्टेट थी, हैदराबाद स्टेट्स थी, ये बाद में शामिल हुई हैं, यानी दोनों हुकूमतों ने अपने अपने एरिया में आने वाले जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनके साथ पैक्ट्स किए, किसी ने किराए पर दी, खैरपुर रियासत किराए पर है आज तक, उनके हिज हाइनेसेस को उसका किराया मिलता है, हर साल का किराया मिलता है कि भाई हम, वो एक पैक्ट है 1947 में हुआ था जिसके तहत उनको आज भी किराया मिलता है, किसी को किराया मिलता है, किसी से खरीदी गई वो चीज, वो कि वो किराया इतना नॉमिनल है कि आजकल के दौर में तो इतने किराए पर दुकान भी नहीं मिलती, लेकिन वो है, वो एक रस्म जरूर है। आज भी आप खैरपुर में जाएंगे तो फैज महल और दिलशाद मंजिल, बड़े बड़े महल बने हुए, तो खैरपुर से पहले स्टेशन आता है रानीपुर रियासत। अब रानी का नाम बजात खुद क्वीन एलिजबेथ के नाम पर रखा गया था, लेकिन वो पहचान के लिए एक कौन सी रानीपुर, शायद दो रानीपुर होंगी, तो वो कहा गया कि वो रानीपुर जो खैरपुर रियासत वाली रानीपुर, तो खैरपुर वाज अ स्टेट लेड बाय जो भी उसको लीड करता था उसको हिज हाइनेस बोला जाता था, हिज हाइनेस यानी उसका, उसकी शान, उन्हें जो शान, सिंधिया में जो शान और उर्दू में उसकी शान, हिज हाइनेस यानी हिज का मतलब है कि वो बादशाह की शान, अगर उसकी क्वीन है तो हर हाइनेस उसको कहा जाता है, जिसके आखिरी बादशाह मीर अली नवाज नाज गुजरे हैं, हिज हाइनेस मीर अली नवाज नाज, जो कि बड़े शायर भी थे, तो जी रमज़ा सुना अच्छा समझा, आसान बया दुश्वार बया, तो वायदे थे एतबार करो, इकरार बया इनकार बया, ही वॉज ग्रेट, नॉट ग्रेट बट ही वॉज अ नोन नोन पोइट ऑल्सो, अल्फाज का तकद्दस, तो रियासत सूबे को भी कहा जाता है,
स्टेट बल्कि दुनिया भर में सूबे को ही कहा जाता है। रियासत ऑब्लिक सूबा इज रियासत, रे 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 ये अलिफ जबर या सीन जबर सत ये जबर त, रियासत इज रियासत सूबा स्टेट। आई होप यू क्लियर। आते हैं उसके बाद मुल्क, ठीक है, जिसके लिए फिर निकनेम्स हैं, वतन देश आप उसको कह सकते हैं, ये उसके इमोशनल नाम है। मुल्क उसका जो ऑफिशियल नाम है, इमोशनल नाम में देश सरजमीन धरती ये तमाम आप कह सकते हैं, ठीक है। तो जिस तरह से हमने रिश्तों के ऑफिशियल नाम पढ़े थे, इमोशनल में तो अम्मा अम्मी मिसाल के तौर बहन है, अब बड़ी बहन है तो बाजी बजिया, ये उसके इमोशनल नाम है, सेंटिमेंटल नाम है। तो मुल्क के देश वतन ये तमाम इमोशनल या आपके दिल से निकलने वाले उसके नाम है, लेकिन उसका ऑफिशियल नेम इज कंट्री। कंट्री, कंट्री इज ऑल्सो टेरिटरी, सूबा इज ऑल्सो टेरिटरी, तालुका इज ऑल्सो टेरिटरी, दो चार मुल्क ममालिक ममालिक मिलकर ऑल्सो टेरिटरी, नंडो खंड बड़े सगीर जो है वो भी ऑल्सो टेरिटरी। तो मुल्क, मुल्क को मुल्क ही बोलते हैं। मीम पेशमो लाम पेशलू मीम लाम पेश मुल काफ पेश को, सॉरी मीम लाम पेश मुल काफ पेश को, मुल्क मुल्क इज मुल्क कंट्री मुल्क, राइट। तो दिस इज कंट्री, ही इज फाइंडिंग हिज ओन यू नो नेशनल फ्लैग, के उसका फ्लैग कहाँ पर है। तो मुल्क, देयर आर मेनी कंट्रीज नाउ, मोर देन 206 कंट्रीज। अब कंट्रीज में मुख्तलिफ सूरत हाल है, वहां पर भी बहुत सारे मुल्क ममालिक जो है रिकोगनाइज नहीं है। हम उनको मुल्क मानते हैं जिनको यूनाइटेड नेशंस रिकोगनाइज करे, और वो 206 हैं। लेकिन उसके अलावा भी काफी सारी ऐसी स्टेट्स हैं, कंट्रीज हैं, कि जो अपने आप को मुल्क तसव्वुर करती हैं, उनका पासपोर्ट है, चाहे वो एक शहर पर मुश्तमल हो। दुनिया में एक शहर पर मुश्तमल कई ममालिक हैं। तो सबसे छोटा मुल्क कौन सा है, कोई जानता है? एनीबडी? दुनिया का सबसे छोटा मुल्क, दुनिया का सबसे, जी जल्दी साहब, सर मेरा ख्याल है वेटिकन सिटी। वेटिकन सिटी। यस, वेटिकन सिटी इज द स्मॉलेस्ट कंट्री। यू कैन विजिट दिस सिटी विद इन 2 आवर्स। आई विजिटेड इट विद इन 2 आवर्स। 2 घंटों में आप घूम सकते हैं, पूरा शहर घूम सकते हैं। मतलब शहर ही है जो मुल्क है, वेटिकन सिटी, जहां पर पोप रहते हैं और जहां पर सबसे बड़ा इज्तिमा होता है। आपको बताया कि क्रिश्चियंस का सबसे बड़ा इज्तिमा होता है, तो दैट इज वेटिकन सिटी। 2 आवर्स, विद इन 2 आवर्स आप घूम सकते हैं, नहीं तो 3 घंटे, ज्यादा से ज्यादा 3 घंटे में आप घूम। बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं, जैसे आपका कतर है, सिर्फ दोहा और उसके आसपास पर मुश्तमल है, वहां पर फुटबॉल का फीफा वर्ल्ड कप हुआ। सिंगापुर मॉडल कंट्री, मॉडल सिटी, वो इतना ही है जितना कराची से छोटा है, अपनी आबादी के और एरिया के लिहाज से कराची से छोटा है, और उसकी ज्यादा से ज्यादा उसकी उसका फैलाव इतना हो गया, यानी बॉर्डर उसका आता है जो मलेशिया का बॉर्डर है। आई हैव ट्रेवल्ड फ्रॉम बाय रोड फ्रॉम मलेशिया टू कुआलालंपुर, फ्रॉम सिंगापुर टू कुआलालंपुर। तो वो ऐसे ही है जैसे कराची से आप बाहर निकलें और टोल प्लाजा तक आप सफर करें, या थोड़ा सा बाहर और निकलें बैरियर टाउन तक या डीएचए सिटी तक, यहाँ तक वो मुल्क खत्म हो जाता है। थोड़ा सा कंट्री साइड है और मेजरली सिटी है। तो दुनिया में कई ऐसे ममालिक हैं, मेरे ख्याल में मोर देन 30 ऐसे ममालिक हैं जो सिर्फ एक शहर पर मुश्तमिल हैं, तो उनको भी आप मुल्क कहते हैं, क्योंकि वो दे क्लेम और उसमें वो मुल्क के भी लवाजमात होते हैं, वो अगर पूरे करते हैं तो मुल्क कहलाता है। तो दिस इज मुल्क उसके, ये इसको ऑफिशियल नेम है, सेंटिमेंटल नेम कई हो सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद आते हैं, एक होता है कॉन्टिनेंट, एक होता है छोटा कॉन्टिनेंट। छोटा कॉन्टिनेंट ये याद रहे कि इज नॉट एन ऑफिशियल टर्म, ऑफिशियल टर्म नहीं है ये, लेकिन हम अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए दुनिया के ऐसे खित्ते या अगेन टेरिटरी का जिक्र करते हैं, ऐसे हैं कि जिनको हम बड़े बर्रे से, बर्रे आजम से एक छोटा सा, अपनी कंसिडरेशन के लिए एक छोटा सा एरिया तस्वर करते हैं। जैसे हम बर्रे सगीर, आपने सुना होगा नंडो खंड, हम उसको कहते हैं नंडो खंड। अब बर्रे सगीर हिंदो पाक हम कहते हैं, बर्रे सगीर हिंदो पाक हम कहते हैं कि यानी कौन सा बर्रे सगीर, क्योंकि ऐसे बर्रे सगीर दुनिया में मुख्तलिफ है, लेकिन यहाँ पर हम अगर जिक्र करते हैं अपने रीजन में तो हम रेफर करते हैं अपने बरेसगीर। अब अपना बरेसगीर यह है जिसका मैंने नक्शा दिया है, ठीक है। अब मेरे ख्याल में इसमें अफगानिस्तान नहीं आना चाहिए, वैसे वैसे पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, आपका श्रीलंका आ गया, भूटान ये, और बांग्लादेश जो कि एक्स पाकिस्तान है, पाकिस्तान का जो ईस्ट पाकिस्तान साबिता 1971 तक। आप में से बहुत सारों की उम्र इतनी होगी कि वो पैदा हुए होंगे, उसके बाद वो अलग हुआ होगा। तो इसको कहते हैं बरे सगीर, बरे सगीर हिंदो पाक है ये। ऐसे बरे सगीर यानी ये एशिया के चंद ममालिक हैं जिसको हम एक अलग टेरिटरी काउंट करते हैं, क्योंकि यहाँ की तारीख मुश्तरका है। जब जिक्र करते हैं बरे सगीर का,
हम हमारे यहाँ एक बीमारी है, हर चीज के बारे में जो भी चीज आपको अमेज करे वो कहते हैं एशिया की सबसे बड़ी। भाई खुदा को मानो, एशिया बहुत बड़ा है, और एशिया इतना बड़ा है कि उसमें दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क चाइना है। दुनिया की सबसे ज्यादा बड़ी बोली जाने वाली जुबान वहां पर बोली जाती है। चाइना खुद इतना बड़ा है कि खुद चाइना के लोगों ने उसकी पूरी स्टेट्स नहीं घूमी। तो एशिया जल्दी ना क्या करें, हम कहते हैं ना कि रेनबो सेंटर एशिया का सबसे बड़ा जो है वो वीडियो मार्केट, वो फला जो है वो गुड़ मंडी मैरापुर वाली, एशिया के सबसे बड़े गुड़। भाई एशिया बहुत बड़ा है, आप घर बैठे एशिया के का दावा ना करें, बरेसगीर कह सकते हैं, और बरेसगीर में भी इंडिया है। इतना बड़ा आपको पता है कि 1.5 अरब 2 अरब की आबादी का मुल्क है, दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट चाइना के बाद वो कहलाता है। तो एशिया जल्दी ना क्या कर, तो दिस इज एशिया का एक हिस्सा जिसको हम अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, जब हम उसकी हिस्ट्री का जिक्र करते हैं तो अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए हम उसको नंडोखंड बोलते हैं या बर्रे सगीर बोलते हैं। सगीर यानी छोटा, कबीर यानी बड़ा, बर्रा बर्रा यानी कॉन्टिनेंट जो उसके बाद आएगा, बर्रा यानी कॉन्टिनेंट। ठीक है, दुनिया में 7 कॉन्टिनेंट्स हैं, यू नो, दुनिया में 7 कॉन्टिनेंट्स। ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसमें सबसे कम लोग बसते हैं, सबसे कम लोग आबाद हैं जिसमें? सिर्फ आप बताएंगे क्या कोई और भी बताए कि वो कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसमें सबसे कम लोग आबाद हैं, सबसे कम आबादी वाला कॉन्टिनेंट कौन सा है, कौन बताएगा? करीब साहब तामदान बुदायो पूछने में आ सकेंगे, यूनाइटेड यूनाइटेड नेशंस को पूछने में। सर जी इंटार्क्टिका, अंटार्कटिका, छो छो घट्टे माणो धारा पे, बर्फ सर बर्फ आए अधिक, बर्फ आए। बर्फ ठीक बर्फ है ठीक है, थैंक यू। और सबसे ज्यादा हाईली हाईएस्ट पॉपुलेटेड कॉन्टिनेंट कौन सा है शादी सराज साहब, कैन यू प्लीज गाइड अस के हाईएस्ट पॉपुलेटेड कॉन्टिनेंट कौन सा है दुनिया का? वालेकुम अस्सलाम सर, सलाम मैम, क्या आए हो? माटी का है तो जी शादी साहब सर। माँ ठीक है, अलहमदुल्ला शुक्र है। बताएंगे कुछ अंदाजा है, आइडिया है कि हाईएस्ट पॉपुलेटेड कॉन्टिनेंट कौन सा है दुनिया का? नो सर, नो आइडिया। ओके, जिस कॉन्टिनेंट में हम रहते हैं। जलील साहब यू टेल मी। सर डेफिनेटली एशिया है क्योंकि इसमें चाइना, इंडिया और ये आबादी के लिहाज से जायंट्स हैं, जायंट्स तो हैं, एशिया। न सिर्फ जायंट्स इसमें मौजूद है बल्कि ममालिक की तादाद भी सबसे ज्यादा इसमें है। वैसे तो खैर अमेरिका, जैसे हमने जिक्र किया, अमेरिका का हर हर रियासत एक मुल्क के बराबर है, उसके अख्तियारात भी उसके बराबर हैं, लेकिन यहाँ पर मोर देन 50 कंट्रीज हैं। ये यानी ये लगता है पैसिफिक जहाँ से शुरू होता है वहां तक, और यहाँ तक मिडल ईस्ट पूरा काउंट करें, इस तरफ अटलांटिक से मिलता है, अगर आप समंदर की तरफ मुंह करें इस तरफ और उस तरफ आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, तो समंदर की तरफ मुंह करें तो आपके राइट पर यानी वेस्ट की तरफ जो है वो अटलांटिक तक इसकी हदूद जाती हैं, टर्की तक इसकी हदूद जाती हैं, और लेफ्ट में इसकी हदूद पैसिफिक तक जाती हैं, जापान तक चली जाती हैं। और टर्की जो है वो एक ऐसा मुल्क है जो 2 कॉन्टिनेंट्स पर मुश्तमल, बल्कि टर्की का जो कैपिटल है यानी वो खुद बजाते खुद दो, यानी एक शहर जो है वो 2 कॉन्टिनेंट्स पर, एक पुल है वहां पर बना हुआ, और उसके एक तरफ एक कॉन्टिनेंट है एशिया है, दूसरी तरफ जो है वो यूरोप है। तो एशिया और यूरोप को मिलाता है आपस में टर्की, तो ये कुदरत के करिश्मे हैं जली साहब। सर जो कॉन्टिनेंट्स की तकसीम है सर, वो जी क्या हाँ, ओशन नेचुरल है, से नेचुरल की है वजह से पांच वो, ओशन है? वो नेचुरल है। वो नेचुरल कैसे हुई, जब दुनिया पहले पानी का मजमा, पहले तो खैर वो आग का मजमा थी, ठीक है, उसके बाद उसको उसको ठंडा करने के लिए फितरत ने क्या किया कि वो पूरी पानी से भर गई। पानी से भरने के बाद जब जब वो पानी खुश्क होने लगा सूरज की रोशनी पर, जिसमें सदियां लगी, तो उसके बाद उसमें से नमूदार होने वाले जो खुश्क हिस्से थे उनको कॉन्टिनेंट्स बनाया गया। ये और बात है कि टेक्टिकल प्लेट्स के टकराने की वजह से या जलजलों की वजह से एशिया और यूरोप जो है वो आपस में मिल गए हैं, ये और बात है, लेकिन बेसिकली डेफिनेशन ये है बर्रों की। उसकी कोई एडमिनिस्ट्रेटिव तकसीम नहीं है कि ये तुम ले लो ये तुम ले लो यहां तक एशिया, ये नहीं, ये है कि जब इर्तका हो रहा था जमीन का तो उसमें पहले तो ये पूरा आग का गोला था, बहुत गर्म था जब डायनासॉर्स बसते थे, उसके बाद जब जब बहुत ज्यादा बारिशें हुई और ये पूरा जो हमारा कुर्रा है, पूरा जो कुर्रा अर्ज है वो पानी से भर गया, इट वॉज फिल्ड विथ वॉटर।
उसके बाद जब वो खुश्क होना शुरू हुआ सूरज की तपिश पर, जिसमें सदियां लगी, जिसमें मिलीनियम्स लगे, जब वो खुश्क होना शुरू हुआ तो उसमें से जो खुश्क हिस्से जाहिर हुए उनको कॉन्टिनेंट्स कहा गया है बुनियादी तौर पर। ये डेफिनेशन आपको जहन में होनी चाहिए। लेकिन टेक्टिकल प्लेट्स के टकराने से, जलजलों के आने से अब कुछ कॉन्टिनेंट्स आपस में मिल गए हैं। इसीलिए ये आपकी मालूमात के लिए, वैसे तो खैर हम सिंधी जुबान के वो कर रहे हैं लेकिन बात चलने के लिए, तो आपने एक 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 टर्म सुनी होगी, ब्रेक्सिट डील, आपने सुनी होगी ब्रेक्सिट डील। उसके तहत ये ब्रेक्सिट डील 3 साल पहले की बात है, ज्यादा पुरानी बात नहीं है। अगर आप उसको पढ़ लेंगे, गूगल कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। उसमें अननेचुरल तरीके से, गैर फितरी तरीके से बर्तानिया ने अपने आप को यूरोप से अलग कर दिया है। उसने करेंसी पहले ही अलग कर ली थी। पूरे यूरोप में एक ही करेंसी चलती है जिसको यूरो कहा जाता है। लेकिन अलग होने से पहले ही बर्तानिया ने, क्योंकि वो समझता है कि मैं यहाँ का दादा हूं भाई, मेरे अलावा कोई नहीं है, उसने पहले ही अपनी करेंसी पाउंड कर ली थी। पिछली कई दहाइयों से पाउंड है उसकी करेंसी, बाकी पूरे यूरोप की करेंसी यूरो है। अब तो वीजा भी एक लगता है पिछले कई सालों से, जिसको शेंगेन वीजा कहते हैं। अगर आपको यूरोप घूमना है तो एक ही वीजा लगवा लें, आपको अलग अलग वीजे की जरूरत नहीं है। पेरिस के लिए अलग, जर्मनी के लिए अलग, आइसलैंड के लिए, ग्रीनलैंड के लिए अलग। नो, यू हैव टू पुट ओनली वन वीजा, जिसको शेंगेन वीजा बोला जाता है। और अब तो ऐसी बसें भी हैं जो आपको कोई 20 दिन में, कोई 40 दिन में पूरा यूरोप का टूर करवाती है, मेनली उसके जो मेन उसके 30-32 शहर हैं। तो ये जो है वो हमारे पुराने मास्टर्स पहले से ही वो कहते थे, भाई हम तो पन्ने खान हैं, हम तो अलग जो है आपसे होना चाहते हैं। तो उसको लीगली करते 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 3 साल पहले उन्होंने ब्रेक्जिट डील किया। और ब्रेक्जिट दो अल्फाज का मजमुआ है, एक है ब्रिटेन, दूसरा है एग्जिट। ब्रिटेन जब एग्जिट हुआ यूरोप से तो उसको ब्रेक्जिट डील कहा जाता है, जो कि बहुत बुरा हुआ, अननेचुरल हुआ। अननेचुरल इसलिए कि टेक्टिकल प्लेट्स और नेचुरल उसकी उसकी मेक की वजह से वो जाहिर है कि वो यूरोप का हिस्सा है। अब अगर आप टेक्निकली पूछेंगे, ये सभी ने जिक्र बात बता रहा हूं लेकिन काम आएगी, टेक्निकली अगर आप पूछें कि बर्तानिया किस बर्रे का हिस्सा है, किस कॉन्टिनेंट का हिस्सा है, तो टेक्निकली तो वो यूरोप का है, लेकिन वो नहीं मान रहा, मैं यूरोप का नहीं हूं। यानी ये ऐसे ही है कि कोई अपने अपनी बल्दियत से इनकार कर दे कि मैं तो फलां का बेटा नहीं हूं। भाई आप यूरोप का हिस्सा हो। एडमिनिस्ट्रेटिवली उसने उसको अलग कर दिया, टेक्निकली वो आज भी उसका है। अगर उसका नहीं है तो क्या उसका अलग बन रहा है, यानी सातवां आठवां बर्रा बन गया क्या यूरोप? ओ अपना बर्तानिया। तो बर्तानिया ने उस टेरिटरी में होने के बावजूद, जो कि नेचुरल टेरिटरीज हैं, बाकी ममालिक तो जंगें लगी, हिस्सा ये फतह हो गया, ये हिस्सा इसके हिस्से में आया, ये हिस्सा उसके हिस्से में आया, जो बर्रों की तकसीम है वो नेचुरल है। नेचुरल इस दुनिया के, इस कायनात के जो उसमें जो तब्दीलियां आई हैं, इर्तका हुआ है, उसके बाद हुआ है। तो ब्रेक्सिट डील वॉज अ ट्रेजेडी, उस पर बर्तानिया तो फख्र करता है, लेकिन वो एक अननेचुरल सी चीज है कि आप नेचुरली आप यूरोप का हिस्सा हो लेकिन अब आप यूरोप से अलग हो गए हो। तो ये टेक्निकली अगर पूछा जाए ऋषि सुनक से कि सर टू विच कॉन्टिनेंट डू यू बिलोंग, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होगा। यानी अगर कोई बल्दियत से इनकार करे और कहें कि भाई आप बता दें कि आपके पेरेंट्स कौन हैं, तो आप खामोश रहें। तो मतलब आप ये आप भाई अगर आप यूरोप में नहीं हो तो आप किस कॉन्टिनेंट में हो, तो दे डोंट हैव एनी आंसर। सो टेक्निकली दे आर अ पार्ट ऑफ यूरोप बट दे हैव अपनी राहें उससे अलग कर ली हैं, तो अब वो यूरोप का हिस्सा नहीं है। तो बाकी पूरे यूरोप में एक ही करेंसी चलती है, एक ही वीजा लगता है, आपको एक एक मुल्क का अलग अलग वीजा नहीं लगवाना पड़ता। और बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं, जैसे वेटिकन सिटी की मैंने मिसाल दी कि आप एक दिन में 2-3 ममालिक घूम सकते हैं जो कि करीब करीब हैं। वो आइसलैंड बहुत छोटा मुल्क है, ग्रीनलैंड बहुत छोटा मुल्क है, आपको डबल डेकर बसेस जो है वो 30 दिनों में, 20 दिनों में, 20 दिनों वाली भी है, 40 दिनों वाली भी है, आपको वो पूरा एक पैकेज देते हैं, आपको यूरोप की सैर करवाते हैं। वो डिफाइंड होते हैं कि इस होटल में आपने नाइट स्टे करना है और फिर पूरा यूरोप तो नहीं लेकिन मोस्टली यूरोप आप घूम लेते हैं, खासकर वो ममालिक जिसके दरमियान में आपको कम्युनिकेशन, रोड कम्युनिकेशन आसान है। सो बहरहाल ये जिक्र निकला, तो यूं समझें कि वो अब अपने आपको बर्तानिया अपने आपको एक नंडो खंड समझता है, बर्रे सगीर समझता है। बर्रा बर्रा मीन्स कॉन्टिनेंट, सगीर मीन्स छोटा, ठीक है, बड़े का एक छोटा हिस्सा। लेकिन दिस इज एन अनऑफिशियल टर्म, हम अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, चाहे हिस्ट्री पढ़े या ज्योग्राफी पढ़े, अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए जिक्र करते हैं। जैसे अगर मैं जिक्र करूं कि भाई बर्रे सगीर में हो सकता है कि ये
फला जुबान सबसे बड़ी जुबान हो, फला मार्केट सबसे बड़ा मार्केट हो, फला मंडी सबसे बड़ी मंडी हो, तो बरसगीर से मेरी मुराद बरसगीर पाक व हिंद है, यानी पाकिस्तान और इंडिया के वो हिस्से जो मुश्तरका हिंदुस्तान का हिस्सा थे, जैसे बांग्लादेश अब उसमें से तीन बन गए हैं, बल्कि चार मुल्क बन गए हैं, उसमें म्यांमार भी है, बर्मा जो पहले बर्मा था वो भी इंडिया का हिस्सा था, बादशाह जफरमान दफन है और वो भी उसका हिस्सा था। तो जो 60 साल 70 साल 80 साल पहले तक जो एक मुल्क था उसमें से कितने ममालिक निकले, पाकिस्तान अलग हुआ, भारत अलग हुआ, बांग्लादेश अलग हुआ, आपका म्यांमार अलग हुआ, लेकिन उसके साथ फिर भूटान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका और नेपाल ऐड करेंगे तो ये बरेसगीर बनता है। यूं समझे कि मोटे मोटे सार्क के ममालिक जितने भी हैं वो बरेसगीर का हिस्सा है। अब तो सार्क का हिस्सा जो है अफगानिस्तान भी है। बहरहाल डिस्कशन तवील हो गया, तो बरेसगीर मीन्स नंढो खंड, नंढो नून, नून गुना जबर, पहला नून कंप्लीट नून है, दूसरा गुना है, नून नून गुना जबर, नन ढाल वा जबर, ढो नंढो, बल्कि ये ढाल वा होगा, इस पर जबर नहीं आएगी, सॉरी लेट मी शेयर माय स्लाइड अगेन, ढाल वा ढो नंढो, क्योंकि जबर से ये ढाओ हो जाएगा और दिस नॉट ढाओ, तो ढाल वा ढो नंढो खंड, खे नून जबर खन डाल पेश ढो खंड, नंढो खंड, खंड कहते हैं बुनियादी तौर पर बर्रे को, ठीक है, यानी कॉन्टिनेंट को कहा जाता है, तो सब कॉन्टिनेंट बर सगीर इज कॉल्ड नंडो खंड, जब भी हम रेफर करेंगे नंडो खंड इट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट आर नंडो खंड, हमारा रीजन जिसको हम, यानी पुराना मुश्तरका हिंदुस्तान और उसमें नेपाल ऐड कर लें, नेपाल की एक किंगडम की हिस्ट्री है जो पुरानी है, श्रीलंका की भी एक हिस्ट्री है, वंस अपॉन अ टाइम इट यूज टू बी क्या सेलोन, द ओल्ड नेम ऑफ श्रीलंका इज सेलोन, राइट, खंड, खंड इज बरे आजम, राइट, बरे आजम इस खंड, कॉन्टिनेंट खंड, खे नून जबर खान, ये नून गुना है, खे नून गुना जबर खान डाल पेश दो खंड इस बरे आजम, कॉन्टिनेंट खंड, राइट। मैंने मिसाल के तौर पर यूरोप का इसमें दिया है, ये पूरी दुनिया का नक्शा, इसमें जो येलो आप देख रहे हैं ये यूरोप है, ठीक है, ये यूरोप है, उजारे के इस तरफ एशिया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस्तंबोल वो वाहिद शहर है जो नॉट वाहिद, ऐसे ऐसे दो चार और भी शहर हैं जो एक शहर दो बरों पर मुश्तमिल है, दो बड़े आजमों पर मुश्तमिल है, उसका आधा पुल के इस तरफ वाला हिस्सा एशिया है, पुल के उस तरफ वाला हिस्सा जो है वो यूरोप है, यानी आप इस पार खड़े होकर आपको कहेंगे ओ यूरोप रहा, वो देखें यूरोप, यानी सामने आपको नजर आ रहा होगा, एक ही शहर, मुल्क तो अलग बात है, एक शहर दो बड़े आजमों पर मुश्तमिल है, वो मैंने कहा कि पहले तो वो अलग थी, वो अलग अलग वो जजीरे थे, लेकिन वो टेक्टिकल प्लेट्स आपस में मिली जब तो वो एक बरे आजम बन गया, इसीलिए आप ये देख रहे हैं कि ये यूरोप के साथ एशिया मिला हुआ है, ये पूरा एशिया है, ये आप देख रहे हैं ये पूरा एशिया है और ये इसका पैसिफिक रीजन है, यहाँ कहीं पर जापान है और उसके बाद ये वाला जो है ये पैसिफिक स्टार्ट होता है और ये अटलांटिक है, यूरोप ये अटलांटिक है, ठीक है, तो एशिया भी अटलांटिक से मिलता है और यूरोप भी अटलांटिक से मिलता है, यूरोप इतना है और ये पूरा जो आप देख रहे हैं ये अमेरिका है, ये अमेरिका है, और अमेरिका वजात खुद जो है, अमेरिका नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका दो बड़े आजम है, और नॉर्थ अमेरिका में पूरा अमेरिका आ जाता है, साउथ अमेरिका में फिर और भी ममालिक आ जाते हैं जिसमें क्यूबा है, जिसमें मुख्तलिफ ममालिक हैं, बारह मुख्तलिफ ममालिक उसमें आ जाते हैं कि जो साउथ अमेरिका का हिस्सा है, तो दे आर आर सेवन कॉन्टिनेंट्स वी ऑल नो, यूरोप, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, एशिया, अफ्रीका एंड अंटार्कटिका, और ये वाला हिस्सा जो है समवेयर हेयर इज अफ्रीका, ये अफ्रीका है और इसका ऊपर वाला हिस्सा मेना कहलाता है, मिडल ईस्ट एंड नॉर्थ अफ्रीका, बल्कि ज्यादा आपको नहीं उलझाना चाहता लेकिन जिक्र निकला ज्योग्राफिकल बाइफर्गेशन की, तो कुछ बरसबील जिक्र भी निकला जो कि इसके साथ रिलेटेड था। अब आते हैं दुनिया के जिक्र करते हैं, तो दुनिया के लिए दो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, एक तो दुनिया ही इस्तेमाल होता है जैसे उर्दू में इस्तेमाल होता है और उसके अलावा दूसरा लफ्ज भी उर्दू हिंदी में दोनों में इस्तेमाल होता है, जग, जग मिड़े सपनों, जग जग मीन्स व्हेन वी से जग मीन्स हम पूरे पूरी दुनिया का जिक्र कर रहे हैं, जग दुनिया, दाल पेश नून जैन ने ये अलिफ या, ये अलिफ जबर या दुनिया, यानी ये है तो गुन्ने के बगैर, लेकिन प्रोनाउंस ऐसे होता है जैसे हम गुन्ना प्रोनाउंस करें दुनिया, हालांकि होना चाहिए दुनिया, लेकिन दुनिया हम उसको कहते हैं जैसे उर्दू में प्रोनाउंस किया जाता है,
जगुर इज अ स्मॉल वर्ड, जीम पेश जु, जीम जबरज गे पेश गु, जीम जबरज गे पेश गु, जगुर इज दुनिया वर्ल्ड, दुनिया जग जग बड़े सपनो, सो दिस इज दुनिया जग विच इज कॉल्ड जो हमारा कॉन्टिनेंट है, जमीन, जमीन को, दुनिया को हम दुनिया कहते हैं, दुनिया भी कहते हैं और जग भी कहते हैं, आलम भी कहते हैं, आलम सब आबाद करें, लेकिन आलम अरबी के लफ्ज़ है बुनियादी तौर पर, ठीक है, आलम आलिम दोनों, आलिम इज ए स्कॉलर जो इल्म रखने वाला हो और आलम इज दुनिया, राइट, जो दोनों में आता है, आलम सब आबाद करी में भी आता है और कादिर पैंजी कुदरत सिंह कायम आए कदीम बाली वायद वायद राजगर ब्रोहिम सो सारा चुदरी चेहम दकीम उसमें है ना एक जगह पर आला आलम जो धनी, यस अवल अल्लाह वलीम पहली सत्र में आला आलम जो धनी, दोनों अभ्यात में आलम आता है, आलम यानी दुनिया, लेकिन आलम अरबी का लफ्ज़ है, लेकिन आप सिंधी में इस्तेमाल कर सकते हैं, सजे आलम में ही गाल मशहूर है, लेकिन प्योर सिंधी का जो लफ्ज़ है उसमें जग है, दुनिया में इस्तेमाल कर सकते हैं, बल्कि इस्तेमाल होता है सजी दुनिया में, सजे जग में, तो ये दोनों अल्फाज दुनिया के लिए इस्तेमाल होता है। और अगर थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करें और हम जिक्र करें कायनात का, पूरी कायनात का, पता नहीं कितनी कायनातें हैं, द ह्यूमन विजडम डजंट नो हाउ मेनी कायनात्स आर देयर, इवन हमारी कायनात के अंदर जो हमारी हमारा निज़ाम शमसी है उस जैसे निज़ाम कितने हैं, जिसको मिल्की वे हम कहते हैं, हम नहीं जानते, ये गुना गुनियत है इस दुनिया की, ये कुदरत का करिश्मा है कि वी डोंट नो, हमें ये इल्म नहीं है, दूसरी कायनात को छोड़ें जो अरबों में है, जिनकी तादाद अरबों में है, उनके बारे में तो हम नहीं जानते, लेकिन हमें खुद ये नहीं पता कि हमारी कायनात में, हमारी यूनिवर्स में कितने हम जैसे निज़ाम शमसी मौजूद हैं, कितनी मिल्की वेज मौजूद हैं, हम तो ये भी नहीं जानते कि हमारे मिल्की वे में जो 8 प्लैनेट्स हैं उसमें कहीं ज़िंदगी बसती है, हम जैसा इंसान बसता है नहीं बसता, हम तो ये भी नहीं जानते, तो जानते कुछ भी नहीं है, लेकिन जोम ऐसा है कि जैसे पता नहीं हमने दुनिया फतह कर दिया, तो हम एक नुक्ते से भी कम है, नुक्ते से भी हम कमतर हैं, तो इस पूरी कायनात के लिए अगर कोई लफ्ज इस्तेमाल होगा सिंधी में, प्योर सिंधी में, इंडिजीनियस लफ्ज, तो वो होगा सृष्टि, सृष्टि सीन जेर से रे जेर रे रे शीन जबर रिश, ये होगा सीनजेर से रे शीन जेर रिश टे ये जेर टी सृष्टि, अगर हम इसको साबका अभी जो हमने ई वाली जदवल की उसमें शामिल किया तो बिल्कुल हो सकता है टे जेर टी सीनजेर से रे शीन जेर रिश टे ये जेर टी सृष्टि इस कायनात यूनिवर्स सृष्टि पूरा जो ये एक यूं समझे कि ये गोरख धंधा है, ये जो पूरा एक सिस्टम है जिसके बारे में, जिसकी गुनियाम गुनियत के बारे में हमें नहीं इल्म, हमें नहीं पता कि ये गालीचा कितना तवील है, इसमें कितने बल्ब हैं, कितनी रोशनी है, कितनी गर्मी है, कितनी हलचल है, वी डोंट नो, ठीक है, तो ये जो है ना वो इकबाल ने कहा ना कि मुझको तो डराती है इस दश्त की पहनाई, ये बड़ी भरपूर मशहूर गजल है, ये ज़रूर पढ़िएगा कि ये गुंबद मीनाई ये आलम तन्हाई मुझको तो डराती है इस दश्त की पहनाई। और आप वाकई अगर कभी किसी तारीख रात में कराची जैसे शहरों में तो खैर आसमान ठीक से नज़र नहीं आता, कभी कहीं ऐसी जगह पर जाना हो जहां पर रात को लोड शेडिंग और लाइट्स ऑफ हो, या ऐसे रूरल साइड पर जहां पर बिल्कुल अंधेरा और आपको पूरा आसमान नज़र आ रहा हो, सिर्फ ये सोचें कि ये जो रोशनियाँ नज़र आ रही हैं, ये रोशनियाँ इनके बारे में हम नहीं जानते, बहुत सारे ऐसे इनमें से सितारे होते हैं, ये तमाम सितारे हैं, सैयारे खुद सितारे हैं, सूरज खुद सितारा है, तो उसकी रोशनी, उनमें से कईयों की रोशनी जो है वो कई साल के बाद हम तक पहुंचती है, कई हजार साल बाद तक हम तक पहुंचती है, और वो रोशनी आपको पता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, अगर आपने पढ़ा है फिजिक्स, अगर आपने ठीक से पढ़ी है, तो वो तब हमें दिखाई देती है कोई भी चीज जब उसका अक्स हमारी आंखों तक पहुंचता है, तो कई ऐसे सितारे हैं जो उस वक्त जिस वक्त आप देख रहे हो उस वक्त तक मर चुके होते हैं, क्योंकि जब तक उसकी रोशनी हजारों साल ट्रैवल करके, हजारों नूरी साल ट्रैवल करके जमीन तक पहुंचते हैं, हमारी आंखों तक पहुंचते हैं, तब तक वो होते नहीं है, इसीलिए कार्ल सेगन ने कहा कि दुनिया में नथिंग इज लाइव, दुनिया में बराह रास्त कोई चीज नहीं है, जो चीज आप सामने भी देख रहे हो वो चंद माइक्रो सेकंड्स पहले की चीज है, जो बोल रहा मैं इस वक्त बोल रहा हूँ, मैं तो मीडियम के थ्रू बोल रहा हूँ ना, मैं अगर आपके सामने बैठकर भी बात करूँ तो जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे होंगे, जो मेरा अक्स देख रहे होंगे, वो चंद माइक्रो सेकंड पहले का होगा, क्योंकि उसको कुछ तो टाइम लगा होगा ना वहां से ट्रेवल करते हो आपकी आंखों तक उस अक्स को पहुंचने के लिए,
रोशनी टकराएगी किसी भी ऑब्जेक्ट से, वो रोशनी उस ऑब्जेक्ट से टकराकर जब आपकी आंखों तक पहुंचती है तब एक अक्स कंप्लीट होता है। उसमें कुछ तो टाइम लगता होगा, चाहे माइक्रो सेकंड का 1,000वां हिस्सा लगता हो। तो इसीलिए कार्ल सेगन ने कहा नथिंग इज लाइव, कुछ भी बराह रास्त नहीं है, हर चीज जो है वो माजी है, मतलब हाल कुछ भी नहीं है, जो हाल है वो हम हाल देख नहीं सकते, वी कैन नॉट ऑब्जर्व प्रेजेंट, ये कार्ल सेगन ने कहा, नहीं कर सकते उसको ऑब्जर्व। ऐसा नहीं कि हाल मतलब इस वक्त जो हो रहा है वो चंद माइक्रो सेकंड बाद मुझे सुनाई देगा, दिखाई देगा। जैसे हम लाइव जब करते हैं तो वो उसमें कम से कम 7 सेकंड का पॉज होता है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। लाइव कॉलर मेरे साथ कोई भी गुफ्तगू कर सकता है, मैं उसको रोक तो नहीं सकता, लेकिन मैं उसको 7 सेकंड का एक पॉज होता है कि मैं उसको रोक जरूर सकता हूँ जो उसने कहा है। इसी तरह से आपको बड़े जो इवेंट्स नजर आते हैं कि चार्ल्स की ताजपोशी हो रही है, आप लाइव देख रहे हैं, ये लाइव नहीं होता, आधा घंटा पहले का होता है। खुदा ना खास्ता उसमें कुछ हो जाए, कोई तखरीबकारी हो जाए तो उसको काट तो सके, वो लाइव तो ना जाए। कम से कम आधा घंटा 20 मिनट का डिले होता है। जब जब भी कोई लाइव ट्रांसमिशन जा रही होती है तो एमसीआर से हम पूछते हैं कि डिले कितना है या बफर कितना है, ये सवाल होता है हमारा। इवन हम बैठते हैं जब सेट डिजाइन पर और माइक लगा रहे होते हैं, पहला सवाल ये होता है भाई बफर कितना है, कभी 2 मिनट होता है, कभी 3 मिनट होता है, कभी 4 मिनट होता है, तो बफर का पता चलता है कि बफर कितना है। और ऐसे ही होता है कि वहां पर कमर्शियल ब्रेक चल रहा होता है, हम कहते हैं आप लाइव चले जाएं, क्योंकि वहां पर अभी 2 मिनट का कमर्शियल चलेंगे, हम उसके बाद लाइव जाएंगे। तो दुनिया में नथिंग इज, देखें बात से बात निकली है, बात निकलेगी तो फिर दूर तरह जाएगी। कार्ल सेगन जो कि हाल ही में हमसे 70s में हमसे पिछड़े हैं और बहुत बड़े साइंसदान हैं, कॉस्मोस के हवाले से बहुत बड़ा उनका काम है। तो उन्होंने कहा नथिंग इज, यू कैन नॉट ऑब्जर्व प्रेजेंट, नथिंग इज, ऐसी कोई चिड़िया नहीं जिसका नाम हाल है, अगर है भी तो हम उसको देख नहीं सकते। आप जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, वो माजी है, चाहे चंद माइक्रो सेकंड ही क्यों ना हो, लेकिन माजी है। दैट इज नॉट लाइव, दैट इज पास्ट। सो इसीलिए इंसान को पास में रहना अच्छा लगता है, पास की बातें सोचना अच्छा लगता है, पास के बारे में रिकॉल करना अच्छा लगता है। सो दैट्स ऑल फ्रॉम द न्यूज रूम टिल खबरनामा एट 9, टिल आवर क्लास टुमारो एट 5। मैं आज आपसे वर्ब्स का जिक्र करने वाला था जी, आई विल टेक क्वेश्चंस, लेकिन मैं ये बात कर लूं कि आज वर्ब्स का जिक्र करने वाला था, कुछ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के हवाले से बात होने वाली थी, लेकिन इंशाल्लाह कल करेंगे बशर्ते हयात और दुरुस्त की हालत। दरी साहब, यू हैव क्वेश्चन? सर, खंड जैसे आपने कहा कॉन्टिनेंट जी को, जी खंड तो खंड शुगर के लिए यूज शुगर होता के लिए है भी इस्तेमाल होता है, लेकिन वो, उसके क्या लिए, उसके सिंधी? लिए थोड़ा सा डिफरेंशिएट ये है कि लिखा ऐसे ही जाता है, ऐसे ही लिखा जाता है, जी लेकिन सर, उसको प्रोनाउंस करते हुए हल्का सा रे का इफेक्ट आता है। ये कोई रूल नहीं है, लेकिन खंड, उसको खंड बोलते हैं, तो वो डिफरेंशिएट हो जाता है। खंड तो खीर खंड थी जो पाण में, सिंध में कहते हैं कि वो आपस में अगर कोई दो पार्टीज लड़ी हुई होती हैं तो ये अखबार में भी खबर आती है कि फला जतोई और महर बरादरी के दरमियान फैसला हुआ और भई धुरियों खीर खंड थी, वही यानी दूध और शक्कर हो गए, यानी आपस में दोनों की सुलह हो गई। उसके लिए ये एक इस्तेलाह इस्तेमाल होती है, खीर खंड। तो खंड जब शुगर के लिए इस्तेमाल होता है तो हल्का सा रे का इफेक्ट आता है, जैसे चांद के लिए चंड नहीं कहते, चंड्र कहते हैं, चंड्र खंड ट्रियों, जैसे लिखा लिखा तो थर्ड को ट्यों जाता है लेकिन पढ़ा ट्रियों हो जाता है। ये एक अनडिफाइंड उसमें एक है चीजें जो कि एड होती है। तो वेन वी टॉक अबाउट रेफर टू शुगर वी विल से खंड, राइट? And when we talk about बरेआज़म, we will say खंड। ये इसमें फर्क है। थैंक यू सर। वेलकम। एनी अदर क्वेश्चंस? एनी अदर कंफ्यूजन्स? एनी क्वेश्चंस? आज हमने गो के इस जो सेगमेंट था उसके बाद भी सेगमेंट्स करने थे, लेकिन इससे रिलेवेंट बहुत सारी बातें, चीजें ऐसी थी जो शायद लैंग्वेज से रिलेटेड ना हो लेकिन आपके लिए नई हो, तो उनको नोट कर लीजिएगा, कहीं ना कहीं पर जिंदगी में काम आएंगी। करीम साहब, ताकि कोई सवाल आए। सर लेक्चर जो मैं पहले भी चाहिए वो टेवी लेक्चर अपलोड चाहिए, उनका लेक्चर अपलोड कौन सा है? जी हाँ, काफी मुख्य शेयर है जी ये इन मुकाम में। हाँ जी हाँ जी हाँ जी यो माजरत साहब मुदा के अर्ज कर, तो असांजी टीम जा कुछ मेंबर्स के असाइनमेंट ते शहर का बाहर वेल होया, उन में असांजा अहम तरीन मेंबर्स है, असांजी टेबुलेटर भी उन में हो, असांजी आईटी टीम जा भी बटे रुकन होया, एंड आई होप के वो कल वापस आया है, एंड आई होप तो हाणे मान के चवंदुमि त चार चार पंज पंज लेक्चर जेके रोज़ानो अपलोड कनि, त जीअं असांजी लेट भरिजी सघे, उहो सभई जेके शयूं अची सघनि। उन लाइ मां ज़ाती तौर ते माज़रत थो कयां, पर इनशाला दैट विल बी अपलोडेड विद इन विद इन नेक्स्ट, माना हिन वीकेंड ताईं कोशिशि कंदा सभई अपलोड थी वञनि। ठीकु आहे सर? एनी अदर क्वेश्चंस? सो इट इज़ टाइम टू से गुड बाय।
जैसे कि मैंने कहा कि वो अलोहा जैसे बोलते हैं हवाई में, तो सिंधी में बोलते हैं जाते हुए कहते हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत कम जुबानों में सुना है, सदाई गढ़ कहते हैं, मैं भी आखिर में कहता हूँ सदाई गढ़, सदाई गढ़ कहते हैं। एनी क्वेश्चन सर, एनीबडी एनी क्वेश्चन, समबडी हैज अनम्यूटेड हिमसेल्फ, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क। तो ये बड़ा प्यारा लगता है, जाते हुए कहते हैं सदाई गढ़, मोकलानी ना सदाई गढ़ कहते हैं, यानी अलविदा नहीं है क्योंकि हम हमेशा साथ हैं। तो ये दिस शोज यू आई होप के विल मीट अगेन, सो हैप्पी लर्निंग एंड आई होप दैट टुमारो वी विल बी डूइंग जो हमारी पट्टी है उसमें जो नेक्स्ट पड़ाव है वो आप बताएंगे कौन सा पड़ाव है, तो उस पड़ाव को भी हम करेंगे, और साथ साथ कल हम कुछ वर्ब ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट की बात भी करेंगे। जब बात करेंगे तो सिर्फ बात नहीं करेंगे, उसमें आप भी पार्टिसिपेट करेंगे, और कुछ ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट आप पहचानेंगे भी, कुछ ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट पहचानेंगे भी। फिर नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीक जो है वो आप कुछ हेल्पिंग वर्ब्स का भी जिक्र करेंगे, और कुछ फाइल और मफूल आप बनाएंगे, यू विल मेक सम यू नो वर्ब्स एंड सब्जेक्ट्स एंड ऑब्जेक्ट्स यू विल हैव टू मेक, एंड लेट्स सी हाउ डू यू मेक। थैंक यू वेरी मच। सो दिस इज मी यासिर काजी साइनिंग आउट फ्रॉम क्लास नंबर 46 ऑफ सिंधी लैंग्वेज लर्निंग कोर्स ऑनलाइन बैच 1 बाय सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी। तो बशर तहत है दोस्त की हालत सुबह मिलना सो शाम जे 5 लगे अवल खैर। टिल देन टेक केयर, गुड बाय एंड अल्लाह हाफिज़। दिलिंग तो जुदाई के ना बनाए सदाएंगे, देना पे देना खैर, अल्लाह ने कहता।